एंड स्टूडेंट्स, आई अशोक कुमार ऑन द बिहाफ ऑफ द केएनएस पॉलिटेक्निक गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोपालगंज वेलकम्स ऑल ऑफ यू टू दिस प्रोग्राम। टुडे वी आर गोइंग टू हैव वेबिनार प्रोग्राम ऑन द टॉपिक रिज्यूम बिल्डिंग एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट। The webinar is important and beneficial for final year students because in these coming days, these things will be most needed for their career. Mr. Ranjan Kumar is working in MNC company for 8 years. Hope you all can have benefited by his experience and wise words. Thank you. Start the wise. Ranjan Kumar. Yes. You can proceed. You can proceed. Okay. Sure. And sure. Please start recording also. Yeah, it is started. Okay. Thank you. Okay. Proceed. Okay. So, Honorable Principal Sir is not here. So I am privileged by this opportunity that you guys have provided me this opportunity to present my experience and share my experience with you. So thanks the Brajkishore Narayan Government Polytechnic College, all the professors, all the teaching staffs and non-teaching staffs for providing me this opportunity through which I can share my experience with you guys. And since I have been requested by your professors that I should continue this meeting in Hindi so that every students can learn from it, every students can easily understand it, so that I will continue my entire explanation in Hindi only. So you don't need to worry about that I am using English language and you guys not able to understand. So let me introduce myself. I am Ranjan Kumar, and basically I am working with world second largest organization named as United Health Group as a data scientist. I have mentioned here in a MNC means multinational company. I do not suppose to mention my company name to disclose it in a publicly. That's the reason I mentioned it as a MNC. You can found me in the LinkedIn profile as well. And here is my email ID and my mobile number. So already time हम लोग का बहुत ज़्यादा lapse हो चुका हुआ है. So I am starting the discussion. The agenda आज का जो agenda है, the agenda is resume building and personality development program. So let me quickly confirm Ankit that my voice is audible and everyone is able to see my screen. Yes, it's audible. Okay. Participant, please share your opinion. You are able to see yes. Screen and audio audible. Okay. Yes, sir. Okay. Fine. So आज का जो हमारा agenda है, that is related to resume building and personality development program. ये जो topic है, ये topic is very very important. लेकिन किसी भी school या किसी भी college में ये topic का कोई course नहीं होता है. इसके लिए किसी भी पर्सन को, किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी प्रोफेशनल्स को, आप लोग फ्यूचर के इंजीनियर हैं. पॉलिटेक्निक इज जस्ट अ चिल्ड्रन ऑफ इंजीनियरिंग. पॉलिटेक्निक के थ्रू आप अच्छे इंडस्ट्री में जॉब कर सकते हैं. अगर आप आगे पढ़ना चाहते हैं तो लैटरल एंट्री के थ्रू इंजीनियरिंग में डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकते हैं इफ़ यू हैव लॉट्स ऑफ नॉलेज एंड गुड नॉलेज एज वेल. सो By using this resume building and personality development program, you will get the knowledge ki resume kaise banate. I will cover what is resume and how to develop the personality development of yourself. इस सेशन में ये सारे चीज पे हम बात करेंगे कि इंडस्ट्री क्या चाहता है, इंडस्ट्री को कैसे स्टूडेंट चाहिए, इंडस्ट्री को कैसे इंजीनियर्स चाहिए, क्या क्या उनकी रिक्वायरमेंट होती है. सो टुडे वी विल सी लॉट्स ऑफ थिंग. सो आई एम बिगनिंग द डिस्कशन. सो द मेन टॉपिक ऑफ आवर इज रेज्यूम बिल्डिंग एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम. सो
वाई रेज्यूम एंड हाउ टू राइट अ इफेक्टिव रेज्यूम. रेज्यूम बेसिकली हम लोग देख किसी भी टॉपिक जब आप पढ़ते हैं तो उसका 3 W प्रिंसिपल जो होता है, वाई हाउ एंड वाट. वाई मतलब वो टॉपिक है क्या, उस टॉपिक को कैसे पढ़ेंगे एंड उसको इम्प्लीमेंट, उस टॉपिक को पढ़ने के लिए हमको किन किन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना होगा. सो बचपन में पढ़े होंगे आप सब लोग कि 3 W प्रिंसिपल जो है यू नीड टू फॉलो. अगर आप ये 3 W प्रिंसिपल फॉलो करते हैं तो दुनिया की किसी भी टॉपिक को आप इजली अंडरस्टैंड कर सकते हैं एंड यू और इजली उस टॉपिक के बिहाव पे नॉलेज आपका ग्रैप्स हो सकता है. सो लेट मी एक्सप्लेन कि ये रिज्यूम है क्या. एट फर्स्ट सपोज आप एक इंजीनियर हो, आप इंजीनियर होने जा रहे हो या फिर आप ऑलरेडी एक इंजीनियर हो, यू आर पॉलिटेक्निक कर रहे हैं. सो पॉलिटेक्निक करने के बाद कुछ ना कुछ लाइफ से अपनी एक्सपेक्टेशंस होगी कि हाँ मुझे जॉब करना है, मुझे अच्छी सैलरी कमानी है. सो अब आपके पास बीटेक इंजीनियरिंग की डिग्री है, पॉलिटेक्निक की डिग्री है, लेकिन आप जॉब कैसे लोगे, तो आपको अपने आप को बेचना पड़ेगा. यू हैव टू सेल. दुनिया में पैसे कमाने के लिए अपने आप को बेचना पड़ता है. आप गांव में, सब लोग गांव में हैं आज की डेट में, तो जब आपको एक पेंटर की ज़रूरत होती है तो आप पेंटर ढूंढते हो, आप पेंटर ढूंढते हो. आप पेंटर कैसे ढूंढते हो कि भाई पेंटर हमारा ऐसा होना चाहिए जो घर में आए तो अच्छे से पेंटिंग करे. लॉट्स ऑफ फीचर्स आप उसका जज करते हो कि मेरा पेंटर ऐसा होना चाहिए, घर में आया तो कोई चोरी ना करे. तो वो पेंटर अपने अपने व्यवहार से, अपने रवैये से, अपने स्किल से अपने आप को बेचता है, तभी किसी पर्टिकुलर पर्सन का डिमांड होता है, किसी पर्टिकुलर पेंटर का डिमांड होता है. तो एक इंजीनियर भी उसी तरह होता है. बहुत बाइक शॉप पे अगर बाइक की रिपेयरिंग करवाने जाते हैं तो किसी किसी बाइक रिपेयरिंग पर्सन का डिमांड बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन किसी किसी का बहुत कम होता है. तो जो अपने जानता हर इंसान है, लेकिन एक्सपोज कोई कोई करता है. एक फ्यू टर्म मैं अभी देना चाह रहा हूँ. जैसे न्यूज़ में काफ़ी एक टर्म आ रहा है, बी वोकल फॉर योर लोकल. बी वोकल फॉर योर लोकल, मोदी जी ये बात कह रहे हैं. सो चाइना क्या करता है कि अपने प्रोडक्ट के लिए इतना ज़्यादा पब्लिसिटी करता है कि उसका प्रोडक्ट मार्केट में छा जाता है. लेकिन हमारे इंडिया में लोग जो गांव के छोटे छोटे मजदूर लोग होते हैं वो दीप भी जलाते हैं, मिट्टी का दिया जो बनाते हैं. शहरों में उसका काफ़ी डिमांड होता है, लेकिन वो गाँव के लोग, शहर मुश्किल से 5% लोग ही आ पाते हैं. वो अपने प्रोडक्ट को बेच नहीं पाते हैं क्योंकि उनको वो तरीका मालूम नहीं है कि हम अपने प्रोडक्ट को सेल कैसे करें, हम अपने आप को बेचें कैसे. सो फॉर दैट पर्पस यू हैव टू बिल्ड अ रेज्यूमे. रेज्यूम क्या करता है कि रेज्यूम एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके अंदर आप अपने इंटायर स्किल्स, आप अपने इंटायर नॉलेज, आप अपने इंटायर एजुकेशन हिस्ट्री, आपका जो भी एक्सपीरियंस है. अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हो, ऑलरेडी कहीं पे कोई काम कर रहे हो, तो आप क्या काम पहले किए हो, उन सब का एक काला चिट्ठा 2 पेज के पेपर में ऐड करना होता है. दैट इज योर रिज्यूमे. उस ऐड करने के बाद आपको वो डॉक्यूमेंट किसी जॉब पोर्टल पे, जिसके लिए रजिस्टर करके आप वहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते हो, तो आपको जॉब का कॉल आता है. हमारे बिहार में क्या होता है कि लोगों को लगता है कि मार्केट में जॉब तो है ही नहीं, बट दिस इज़ नॉट द केस. मैं भी बिहार से हूँ, ये कोई केस नहीं है, राइट. मार्केट में बहुत जॉब है, जॉब लेने वालों की कमी है बिहार में. आप पॉलिटेक्निक के बाद सबके दिमाग में एक ही चीज़ घूम रहा होगा कि ये पॉलिटेक्निक करने के बाद मुझे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है. लेकिन कोई ये नहीं सोचता है कि भाई करना कैसे है, क्यों करना है और हम उसको कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे, राइट. बहुत से लोग बाहर आते हैं जॉब ढूंढने के लिए, तो उनके पास वो सही में सोर्स नहीं होता है कि वो टारगेट कैसे करें. जॉब लिया जाता है, आप हर चीज़ को एक साथ टारगेट कभी नहीं कर सकते हो. आपको सपोज आपने मैकेनिकल में पॉलिटेक्निक किया है, तो एटलीस्ट मुझे ऐसा लगता है कि आप में से कोई भी ऐसे लोग नहीं होंगे जो एटलीस्ट 10 मैकेनिकल कंपनी का नाम जानते होंगे.
सो आपको उन चीजों पे फोकस करना होता है। सपोज आपने मैकेनिकल की डिग्री ले रखी है, आपको अगर 10 मैकेनिकल कंपनी का नाम नहीं पता है तो आप कैसे जॉब को टारगेट करोगे? पता चला कि जैसे बिहार में जो चीजें हो रहा है, इतनी अनएम्प्लॉयमेंट है कि लोग टीचर की जॉब के लिए एक इंजीनियर या एक एमबीए डिग्री वाले लोग अप्लाई करते हैं। अगर आपको टीचर ही बनना था, अगर आपको टीचर ही बनना था तो आपने इंजीनियरिंग की डिग्री या फिर एमबीए की डिग्री क्यों ली? दैट इज अ पॉइंट। सो एटलीस्ट यू हैव टू नो कि हमारा अप्लाई कहाँ करना है, हमको टारगेट कहाँ करना है। अब सर्टेन कंपनीज, लाइक मैं मैकेनिकल की बात करता हूँ, तो मैकेनिकल में मैकेनिकल रिलेटेड है हमारे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से। तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से आपको ये भी नहीं, आपको ये मैं बताना चाह रहा हूँ कि लाइक हमारा टाटा की गाड़ियाँ चलती है, टाटा हो गया, मारुति सुजुकी हो गई, फोर्ड हो गया, वोल्वो हो गया, दिस टाइप ऑफ कंपनी, यहाँ पे बहुत बहुत लार्ज अमाउंट में वैकेंसी है। अब यही कंपनी अगर हमारे बिहार में होता तो आप सबको इन कंपनियों के जॉब डिटेल्स का आइडिया होता, राइट? अब बिहार में तो ये कंपनी है नहीं, आपको अपने घर को छोड़ना पड़ेगा। टू क्रैक द जॉब, टू टारगेट द कंपनी, सपोज दैट वॉल्वो, गॉट इट? अब वॉल्वो कंपनी में आपको जॉब करना है, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत अच्छा पैसा भी देता है। अब उस कंपनी को टारगेट आप कैसे करोगे? अब वो कंपनी कैसे जानेगा कि आपके पास एक पॉलिटेक्निक की डिग्री है? अब वो कंपनी तो, आप कोई बहुत बड़ी हस्ती तो हो नहीं कि आप सेलिब्रिटी हो, आपके बारे में मीडिया में न्यूज़ आएगा। अब वो कंपनी आपको कैसे ढूंढ के निकाले भीड़ में से, उसके लिए यू हैव टू बिल्ड योर पोर्टफोलियो, जिसको हम लोग पोर्टफोलियो बोलते हैं। लड़के लड़कियों का जब शादी ब्याह होता है तो उसका बायोडाटा लिया जाता है ना, एक दूसरे से शेयर करने के लिए। तो सिमिलरली फॉर इंजीनियर्स और फॉर एनी प्रोफेशनल्स, कोई भी प्रोफेशनल्स, प्रोफेशनल्स बेसिकली हम लोग बोलते हैं डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स को, सीए को, दिस टाइप ऑफ पर्सन्स आर बेसिकली प्रोफेशनल्स, राइट? सो उसके लिए आपको अपना एक पोर्टफोलियो तैयार करना होता है। पोर्टफोलियो आपने तैयार किया, पोर्टफोलियो तैयार करने के बाद आप उस पोर्टफोलियो को कहीं पे किसी जॉब पोर्टल पे रजिस्टर करके उसको अपलोड करते हो। अपलोड कर दिया, अब मैं वॉल्वो कंपनी हूँ, मेरा कंपनी है वॉल्वो, मुझे जरूरत है 10 इंजीनियर की, तो मैं ढूंढूंगा। मैं कैसे ढूंढूंगा? या तो मैं कॉलेज में कैंपसिंग करूंगा, मैं आपके कॉलेज में कांटेक्ट करूंगा कि हाँ मुझे 10 लड़कों की जरूरत है, आई नीड टू हायर 10 पीपल, 10 रिसोर्सेस आई नीड टू हायर। सो आपके यहाँ मैं कैंपस सेलेक्शन करने गया, मैं वहाँ पे कैंपसिंग कर लिया। अब हर कॉलेज में कैंपसिंग तो होती नहीं है, हर कॉलेज में जॉब की गारंटी तो दी नहीं जाती है, एंड यू आर नॉट अ पार्ट ऑफ IIT एंड NIT जहाँ पे 100% कैंपस सेलेक्शन होती है, राइट? सो फॉर दैट पर्पस आपको अपने दम पे जॉब लेना पड़ता है। मैंने अपने दम पे जॉब लिया है, गॉट इट? सो अपने दम पे जॉब लेने के लिए आपको क्या, जब आपकी डिग्री आपको मिल जाती है तो आपको वहां वो जगह को छोड़ना पड़ता है, अपने घर को छोड़ना पड़ता है, अपने कॉलेज को छोड़ना पड़ता है, एंड यू हैव टू गो इन अ एनी मेट्रो सिटी, किसी भी मेट्रो सिटी में आपको जाना पड़ता है, राइट? मेट्रो सिटी में गए, वहां पे ऑफ कैंपस ड्राइव्स होती है। ऑफ कैंपस ड्राइव में आप बिहार से जा रहे हो, लेकिन मैं इंडिया की अगर बात करता हूँ तो इंडिया में बहुत सारे स्टेट हैं, बहुत सारे स्टेट के अंदर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हैं, हर एक डिस्ट्रिक्ट से स्टूडेंट वहाँ पे जाएंगे, गॉट इट? तो कंपटीशन कितना टफ होगा। उस कंपटीशन में आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, कोई बच्चा अगर यूपीएससी का तैयारी करता है, मैं ये एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ बिकॉज कि मुझे कुछ ईमेल आईडी ऐसा दिखा है समथिंग रिलेटेड टू यूपीएससी लवर, सो इसलिए मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अगर कोई यूपीएससी की तैयारी करता है तो अगर वो ये सोच के घबरा जाएगा कि पूरे इंडिया में हर साल तो 100 IAS बनते हैं, तो कभी वो तैयारी कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। फॉर्म भरते हैं यूपीएससी की 10 लाख, उस 10 लाख में केवल 1 लाख स्टूडेंट, ओनली 1 लाख स्टूडेंट
अच्छे से तैयारी करते हैं, गॉट इट? और उस 1 लाख, तो आपका कंपटीशन कितने को बीच में है? 1 लाख के बीच में है आपका कंपटीशन, 1 लाख के बीच में है। सिमिलरली सिमिलरली आवाज नहीं आ रहा है सर, 2 मिनट वेट कर लो आप, नहीं आ रहा है सर। हाँ 2 मिनट वेट कर लो, इतना इतना तो प्रेजेंस रखना पड़ेगा ना, प्लीज मेक इट फुल स्क्रीन सो दैट दे विल सी। या इट इज फुल स्क्रीन। सो आई वाज गिविंग द एग्जांपल ऑफ यूपीएससी। सो अगर कोई यूपीएससी की तैयारी करता है तो अगर वो ये सोच के घबरा जाएगा कि मेरा जो है इंडिया में केवल 100 रिक्वायरमेंट है आईएएस का, तो वो कभी तैयारी नहीं कर पाएगा। 10 लाख में से 100 का ही सिलेक्शन है। तो रियल में जो कंपटीशन होता है हमारा, वो कंपटीशन प्लीज डोंट प्रेजेंट योरसेल्फ, अदरवाइज आप लोगों को मेरा स्क्रीन नहीं दिखेगा। सो आई एम रिक्वेस्टिंग यू कि डोंट प्रेजेंट योर स्क्रीन। सो सिमिलरली अगर आपको कोई जॉब लेना है तो आपको बाहर निकलना पड़ता है, आपको अपना घर छोड़ करके बाहर निकलना पड़ता है, वहाँ पे कंपटीशन काफ़ी तगड़े लेवल का होता है। सो आपको उसी अकॉर्डिंग अपना रिज्यूम बनाना पड़ता है, आपको उसी अकॉर्डिंग अपना रिज्यूम बनाना पड़ता है कि भीड़ में से आपको लोग अलग करें, भीड़ से लोग आपको अलग निकाले, आपके रिज्यूम में कुछ अपना एक कर दिया। तो ये सब कर रहा है तुम लोग? Who is muting me? अमन कुमार पता नहीं कौन है ये, बीच में डिस्टर्बेंस क्रिएट मत करो। अमन कुमार ओवरस्मार्ट बनने की जरूरत नहीं है तुमको। सो फॉर दैट पर्पस आपको बाहर नहीं, अगर मेरा फ्लो टूट जाएगा तो फिर आप लोग समझ नहीं पाएंगे। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और कहीं पे भी इसकी पढ़ाई नहीं होती है, लोग पैसे खर्च करके ये चीज़ सीखते हैं। सो इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी टू लर्न समथिंग, तो आप लोग सीखिए इसको, ओके? सो रेज्यूम में आप जब बाहर निकलोगे तो आपको एक अपना पोर्टफोलियो तैयार करना पड़ता है, एक रेज्यूम लेकर के, 2 पेज का रेज्यूम लेकर के आपको उस कंपनी के इंटरव्यू के लिए जाना पड़ता है। उस इंटरव्यू में 10,000 स्टूडेंट होते हैं और सिलेक्शन वहां पे 500 का होना होता है। सो कंपटीशन वहां भी एक यूपीएससी या बैंक के एग्जाम से ज़्यादा कंपटीशन वहां पे भी होता है, गॉट इट? सो लेट सी, अ रेज्यूम जो होता है एक छोटा सा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें कि आप अपना पूरा बैकग्राउंड स्पेसिफाई करते हो। बैकग्राउंड मींस कि आपका क्या क्या स्किल है, आप क्या जानते हो, आपका एजुकेशन बैकग्राउंड, ओके, आपका फैमिली बैकग्राउंड, आपके हॉबीज क्या क्या हैं, दिस टाइप ऑफ थिंग आपको अपने रिज्यूम में स्पेसिफाई करना पड़ता है। और जब आप जॉब पोर्टल पे अप्लाई करोगे तो इन दैट केस यू हैव टू मेक अ सीवी एज वेल। तो रिज्यूम और सीवी दो इंटरचेंजेबल टर्म है जिसका कि लोग टाइम टू टाइम इस लोग समझते हैं कि ये दोनों सेम है, बट इट इज डिफरेंट। रेज्यूम यू कैन अज्यूम कि वो शॉर्ट डिस्क्रिप्टेड फॉर्म होता है, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन होता है अबाउट यू, कि आप क्या हो, आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आपका स्किल्स क्या है, आपका एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है। लेकिन वो सीवी होता है कि कंप्रिहेंसिव होता है, ये इसमें डिटेल डिस्क्रिप्शन होता है, अगर आप गांव में भी कुछ ऐसा काम कर रहे हैं वो सारी चीज़ आप यहाँ पे लिख सकते हैं। आपको कुछ खेल में कोई प्राइज मिला है, कुछ दौड़ में कोई प्राइज मिला है, किसी रनिंग रेस में प्राइज मिला है, तो यू कैन स्पेसिफाई ईच एंड एवरीथिंग हेयर, गॉट इट? देन आफ्टर सो दीज आर द मेन डिफरेंस बिटवीन द सीवी एंड रेज्यूमे। रेज्यूमे बेसिकली 1 या 2 पेज का होता है एंड सीवी जो होता है 3 to 5 पेज मेन होता है। सो दीज आर द मेन डिफरेंसेज बिटवीन सीवी एंड अ रेज्यूमे। ना अच्छा रेज्यूम कोई लिखता कैसे है? सो ये रेज्यूम बनाने के लिए बेसिकली होता क्या है कि लोग साइबर कैफे में चले जाते हैं, वहाँ पे 300-400 रुपये दे करके एक बना बनाया रेज्यूम बनवा लेते हैं, राइट? बट दिस इज नॉट द गुड गे। आपका रेज्यूम अगर अच्छा नहीं होगा तो आपको कोई भी सेलेक्ट नहीं करेगा, आपको जॉब के लिए ही कोई कॉल नहीं जाएगा, इट इज गारंटेड। अगर आपका रेज्यूम अगर अच्छा नहीं होगा
तो इन दैट केस आपको कोई जॉब का कॉल नहीं आएगा. सो यू विल यू मस्ट हैव आपका एक बहुत ही बेहतरीन रिज्यूम होना चाहिए जो कि जो आपको जॉब देने वाला है उसका ध्यान आपके रिज्यूम पे पड़े. एंड वन मोर थिंग, जो दिखता है वही बिकता है. गॉट इट? आपको कुछ भी नहीं आता है, आपको टेक्निकली आपको हर एक सेमेस्टर में बहुत कम मार्क्स आए हैं, इट डजंट मैटर, इसका कोई मैटर ही नहीं है. लेकिन अगर आप अपने आप को एक्सपोज करते हो, आपका कॉन्फिडेंस लेवल काफी हाई है, एक्सपोज मतलब कि झूठ नहीं, एवरीथिंग मस्ट बी करेक्ट. इफ योर कॉन्फिडेंस लेवल इज टू मच हाई देन यू विल गेट द जॉब वेरी इजली. Got it? So there are few steps for writing the resume. That सबसे पहले हमको एक resume का format select करना होता है, and we have to and उस format में कुछ sections हमको specify करने mandatory हो जाते हैं. And for this the students are बाहर निकल के लोग इसके लिए पैसे pay करके register करते हैं and इसको create करवाते हैं. But it is a good opportunity provided by your college. आपके द्वारा, कॉलेज के द्वारा ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि कुछ आप यहाँ पे सीख रहे हैं. एटलीस्ट जो चीज़ें मुझे नहीं पता था जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में था, तो मुझे कॉलेज से निकलने के बाद पता चला, आपको अपने कॉलेज में चीज़ें पता चल रही है. दैट इज़ अ गुड थिंग. सो यू हैव टू मेंशन द ऑब्जेक्टिव, प्रोफाइल समरी, मीन्स आपका प्रोफाइल किन चीज़ों से रिलेटेड है, टेक्निकल स्किल, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस अगर कुछ एक्सपीरियंस है आपका, तो आपका एजुकेशनल समरी अबाउट योर स्कूल्स, आप किस स्कूल से पास किए हो, किस कॉलेज से पास किए हो, कितना परसेंटेज है, इंटायर थिंग, योर पर्सनल डिटेल मीन्स आपके मदर का नाम, आपके फादर का नाम, आप कितने भाई बहन हो, आपका मार्शियल स्टेटस क्या है, आप यू आर मैरिड और अनमैरिड, आपका हॉबीज, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस. हॉबीज, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस आर अ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट कंटेंट इन योर रिज्यूमे. बिकॉज आपका हॉबीज देख करके मैं अगर कोई कंपनी हूँ तो मैं डिसाइड कर सकता हूँ कि ये बंदा मेरे कंपनी के लायक है कि नहीं. आपका स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को समझ करके मैं आपको जॉब दूंगा. अगर आपको टेक्निकल स्किल्स थोड़ा कम भी है, देन आई विल गिव यू द जॉब, बिकॉज मैं जानता हूं कि हाँ, अगर मैं इसको उस डायरेक्शन में मूव कर दिया तो ये बंदा मेरे लिए काम कर लेगा. ओके, सो दीज आर द फ्यू स्टेप्स दैट यू कैन गो थ्रू इट when this ये PDF आपके professors आपको share कर देंगे. So these are the PDF. Now, so resume में I have seen in this class, in this meeting only, कि बहुत से लोग हैं जिन्होंने अपना email ID बनाया है something it's time to learn about Jiro या RJD lovers in Bihari, इस तरीके के email ID मैं देखा हूँ. इस तरीके का ईमेल आईडी मैंने इस मीटिंग में देखा है. कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनका ईमेल आईडी ऐसा है. सो मेरे दोस्तों, मैं एक बात बताना चाहता हूं आप लोगों को, इस तरह की गलतियां नहीं करें. इस तरह की गलतियां, इस तरह के इररेस्पॉन्सिबल ईमेल आईडी नहीं बनाएं. हाँ, बनाते हैं फॉर मस्ती पर्पस, इट इज़ गुड. आप मस्ती पर्पस से बनाना चाहते हैं, इट इज़ गुड. लेकिन जब आप किसी जॉब लेने जाते हो तो आपको एक सलीका, जो हम लोग पर्सनालिटी डेवलपमेंट में बात करेंगे, वहां पे मैं इसको डिटेल में डिस्कस करूंगा. आपका ईमेल आईडी जो होता है ना, लोग इंटरव्यू में आपके ईमेल आईडी का मतलब पूछते हैं कि तुमने जो ये ईमेल आईडी बनाया है इसका मतलब मुझे एक्सप्लेन करो. भाई मुझे एक चीज बताओ कि जब आपने आरजेडी लवर्स इन बिहारी ईमेल आईडी बनाया होगा तो उस टाइम पे आपके दिमाग में कुछ ना कुछ चला होगा, तब वो ईमेल आईडी आप बनाए होंगे. गॉट इट? तो वो क्या इंडिकेट करता है कि आप सोचते कैसे हैं? वो क्या इंडिकेट करता है? आप सोचते कैसे हैं, आपका थिंकिंग पावर कैसा है. गॉट इट? आपका थिंकिंग पावर कैसा है. और आई थिंक कि आप सभी के पेरेंट्स जो हैं एक बात हमेशा सिखाते होंगे कि जो जैसा सोचता है वो वैसा बन जाता है. तो हमेशा अपने सोच को आप लिखो वैसा जो आपकी सोच को इंडिकेट करे. गॉट इट? तो ये
चीजें, डिग्री बहुत किसी के पास होता है लेकिन जॉब हर किसी के पास नहीं होता है। जॉब लेने के लिए केवल स्किल्स या 90% मार्क्स या 95% मार्क्स ये मैंडेटरी नहीं है। आप एक बचपन से फेल्यूर स्टूडेंट्स भी हैं लेकिन अगर आपके पास सलीका, आपका प्रेजेंटेशन स्किल्स, आपका सोचने का तरीका, आपका डिसिप्लिन, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस, आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका आई कांटेक्ट अगर सही है तो आप एक फेल्यूर स्टूडेंट भी क्यों ना हो, यू विल गेट सक्सेस। इट्स अ ओपन चैलेंज फ्रॉम माय साइड, गॉट इट? सो यू हैव टू ऐड दिस टाइप ऑफ कंटेंट। आपको अपने रेज्यूम में ये सारे कंटेंट ऐड करने होते हैं, गॉट इट? सो आई एम मूविंग टू नेक्स्ट स्लाइड। सो दीज रूल्स, सम रूल्स है जो हमारे रेज्यूम में मैंडेटरी है, लाइक कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, वर्क एक्सपीरियंस, स्किल्स, एजुकेशन। कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन अबाउट कि आपका एक्चुअल एड्रेस, डोंट, आपको कोई भी गलत एड्रेस देने की जरूरत नहीं है। आपका वर्क एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस उनके लिए है जो फ्रेशर्स नहीं है, आप सब लोग अभी फ्रेशर हो। सो ये वर्क एक्सपीरियंस हम जैसे लोगों के लिए, जिनके पास कोई एक्सपीरियंस है उनके लिए दिस वर्क एक्सपीरियंस इज मैंडेटरी। नाउ एजुकेशन, एजुकेशन में कि आपने कहाँ से स्कूलिंग किया है, आपका स्कूल का नाम क्या था, क्या परसेंटेज आया, कौन से ईयर में आपने स्कूलिंग किया, आपकी पॉलिटेक्निक कॉलेज का नाम, किस साल आप पास कर रहे हो, आपका सेमेस्टर वाइज मार्क आपको मेंशन करने की जरूरत नहीं है, आपका फाइनल ईयर में जो एग्रीगेट परसेंटेज था वो आपको मेंशन करने की जरूरत होती है। देन अब आप पढ़े हो, सपोज मैकेनिकल, वैसे तो आई एम अ कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट, मैं कंप्यूटर साइंस से मैंने इंजीनियरिंग किया था, बट आई मुझे काफ़ी इंटरेस्ट है मैकेनिकल, सिविल या इलेक्ट्रिकल ब्रांच में, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में, एंड आई हैव लॉट्स ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ दैट ब्रांच। सो आपका स्किल क्या है, अगर आपने पढ़ा है मैकेनिकल तो मैकेनिकल में आई होप कि उसमें एक थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर रहा होगा, या इलेक्ट्रिकल आपने पढ़ा है तो उसमें सर्किट डिज़ाइन एक चैप्टर रहा होगा कि सर्किट्स कैसे बनाते हैं। तो उन स्किल्स पे आपको फोकस करना होता है कि आपका महारत मींस आप सब्जेक्ट मींस आप जानते क्या हो। यू हैव टू स्पेसिफाई ऑल दोज स्किल्स, गॉट इट? आप क्या जानते हो, मैं कैसे जानूंगा, आप मुझे लिख के दोगे तब तो मैं जानूंगा, आप मुझे लिख के दोगे तो मैं उससे आपको जज करने के लिए क्वेश्चंस पूछूंगा, गॉट इट? बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि साइबर कैफे या कहीं से रेज्यूम बनवा लेते हैं और रेज्यूम बनवाने के बाद से वैकेंसी है टीचर की और वहां पर रेज्यूम लेके चले जाते हैं किसी और चीजों की। सपोज डैट वैकेंसी है एक कंप्यूटर ऑपरेटर की वैकेंसी, अब ब्लॉक में कंप्यूटर्स ऑपरेटर की वैकेंसी आ रही है ना ब्लॉक्स में, तो वहाँ पे वैकेंसी है कंप्यूटर ऑपरेटर की और आप डिग्री लेके जा रहे हो मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल पॉलिटेक्निक की, तो कैसे चलेगा? तो टाइम टू टाइम आपको अपने रेज्यूम पे काम करना होता है। हाँ, आप मैकेनिकल से पॉलिटेक्निक किए हैं, आप कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब कर सकते हैं, लेकिन आपको वहां पे ये इंडिकेट करना पड़ेगा कि मैंने कंप्यूटर का ये कोर्स कर रखा है इसलिए मैं अप्लाई कर रहा हूं। तो दिस टाइप ऑफ थिंग्स यू नीड टू वर्क, गॉट इट? देन यू हैव टू स्पेसिफाई द पर्सनल डिटेल्स, लाइक एज आई मैंने पहले बताया कि फादर्स नेम, मदर नेम, योर मार्शियल स्टेटस, डेट ऑफ बर्थ एंड परमानेंट एड्रेस, योर हॉबीज, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस। सो ये चीज, हॉबीज, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस जो है, हॉबीज, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, सपोज मैं हॉबी पे बात करता हूं तो ये हॉबीज जो होता है, इट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंटेंट इन योर रेज्यूमे विच डिसाइड योर। रंजन कुमार प्लीज स्टार्ट अगेन। सो मैं बात करता हूँ हॉबी की। सो हॉबी क्या होता है कि बहुत सारे लोग, हॉबी मतलब कि आपका पसंद, आपका नापसंद, लाइक बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि मुझे गाना गाना पसंद है, मुझे क्रिकेट देखना पसंद है, गॉट इट? मुझे नेट
नेट सर्फ करना, मतलब नेट पे कोई कोई चीजों को ढूंढना, ये सारी चीजें मुझे पसंद है. गॉट इट? सो दीज आर योर हॉबीज. लेकिन वन थिंग मैं स्ट्रिक्टली एड आई एम एडिंग वन थिंग, दैट इज डोंट कॉपी द हॉबीज ऑफ अदर. दूसरों की हॉबी को चोरी नहीं करें. गॉट इट? बिकॉज द पॉइंट इज दैट जो भी हॉबी आप मेंशन करते हो अपने रिज्यूम में, लोग इंटरव्यू में आपसे उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछेंगे. अगर आपका क्रिकेट हॉबी है तो लोग ऐसे करके क्वेश्चन पूछेंगे कि हु इज योर फेवरेट क्रिकेटर. तो अगर आप मेंशन करते हो कि मेरा फेवरेट क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर है, तो सचिन तेंदुलकर की सारी डिटेल्स आपको पता होना चाहिए. गॉट इट? स्ट्रेंथ एंड वीकनेस इज ऑल्सो अ की कंटेंट इन योर रेज्यूमे. बिकॉज अगर आप स्ट्रेंथ कुछ स्पेसिफाई करते हो, जैसे मेरा स्ट्रेंथ है, आई एम शेयरिंग विथ यू, कि मैं अपने रेज्यूम में लिखता हूँ कि आई एम अ क्विक लर्नर, मैं चीज़ों को जल्दी सीखता हूँ. तो कंपनियाँ क्या एज्यूम करती है कि अच्छा ये क्विक लर्नर है, तो इसको हम जॉब ऑफर कर देते हैं. और ये बंदा को कोई नई टेक्नोलॉजी भी हम सिखाएंगे तो ये बहुत जल्दी समझ करके हमारे बिजनेस को आगे बढ़ाएगा. गॉट इट? वीकनेस में आप स्पेसिफाई कर सकते हो कि मेरा इमोशनल नेचर. तो लोग जब उससे क्वेश्चंस पूछेंगे तो आप ऐसे करके एक्सप्लेन करोगे कि सर अगर कोई काम मुझे हैंडओवर किया जाता है तो चाहे 2-3 दिन रात लगातार क्यों ना हो जाए, जब तक मैं उसको ख़त्म नहीं करता हूँ उस काम को, तब तक मैं सो नहीं पाता हूँ. सो ये क्या इंडिकेट करता है कि आपका अपने काम से एक इमोशनल अटैचमेंट है. और जंग वही जीतता है जिसके अंदर इमोशंस होते हैं. जंग मतलब कहने का सेंस कि जॉब पाना, ये भी एक जॉब है. आज जॉब पाना भी एक काइंड ऑफ वार है इन टुडेज वर्ल्ड, क्योंकि इतनी सारी अनएम्प्लॉयमेंट है. फॉर दैट रीजन आई एम टेलिंग. ओके, देन अगर आपको कुछ अवार्ड एंड ऑनर्स मिल रहा है तो आप उसको रंजन रंजन कुमार प्लीज अनम्यूट, प्लीज हु इज अनम्यूट वंस. ओके ओके. सो यू कैन मेंशन योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेस एज वेल, एंड अवार्ड्स एंड ऑनर्स. अगर आपको कुछ कोई तरह का अवार्ड आपको मिला हुआ है, जैसे गांव में आप ब्लड भी डोनेट करते हो, तो वो आपको अपने आप पे गर्व होना चाहिए कि हाँ मैंने आज किसी दूसरे को खून दिया है. तो आप वहाँ पे लिखो, वो आपके पर्सनालिटी को, वो आपके बारे में रिप्रेजेंट करेगा कि आप चीज़ों को सोचते हो, लोगों के बारे में सोचते हो, लोगों के भलाई के लिए सोचते हो. तो मैं बाहर का बंदा हूँ, मुझे कैसे पता चलेगा? जब तक आप मुझे लिख के नहीं दोगे और मैं जब तक उसको वेरीफाई करने के लिए क्रॉस क्वेश्चंस आपसे नहीं पूछूंगा, तब तक मुझे नहीं पता चलेगा. तो यू नीड टू स्पेसिफाई. कुछ वॉलेंटियर वर्क है तो आप उसको भी लिख सकते हैं, वॉलेंटियर काइंड ऑफ थिंग. कि अगर कोई एनजीओ का कुछ सेमिनार्स वगैरह चल रहा है, या ये दिस दिस सेमिनार, अगर इस सेमिनार में सपोज योर प्रोफेसर अंकित इज वॉलेंटियरिंग दिस सेमिनार दिस मीटिंग, सो दिस इज ये जो है एक उनका वॉलेंटियर वर्क हो गया. गॉट इट? सो दिस टाइप ऑफ कंटेंट यू मस्ट ऐड इन योर रेज्यूमे. सो इन अ समरी, इफ वी कैन से डैट हमारे रेज्यूमे क्या होना चाहिए, तो एक प्रोफेशनल समरी विच इज ओनली फॉर दी वर्किंग प्रोफेशनल, अगर कोई वर्किंग प्रोफेशनल है उसके लिए. देन आपका रेज्यूम लेंथ एक बहुत ही मायने रखता है. आप अपने रेज्यूम को काफ़ी हेक्टिक नहीं बनाओ, उसका एक स्पेसिफिक लेंथ होता है डैट यू हैव टू कीप. एंड यू यू हैव टू कीप दी सेंटेंसेस. आपको जो ग्राम जो सेंटेंसेस आप लिखते हो रेज्यूम में, वो ग्रामेटिकली करेक्ट होना चाहिए. आपको आपकी जो भी एजुकेशन बैकग्राउंड है, उस एजुकेशन बैकग्राउंड को उस एजुकेशन बैकग्राउंड का डिटेल्स एकदम सही होना चाहिए. बिकॉज कंपनियां वेरिफिकेशन करती है. एक बात याद रखिएगा, गवर्नमेंट जॉब में कोई वेरिफिकेशन नहीं होता है. गवर्नमेंट जॉब में कोई वेरिफिकेशन नहीं होता है, नो एनी वेरिफिकेशन. हाँ, वेरिफिकेशन होती है गवर्नमेंट जॉब में. क्लास ए ग्रेड की जितनी भी जॉब होती है उसमें वेरिफिकेशन होती है. गॉट इट? लेकिन प्राइवेट जॉब में, प्राइवेट जॉब किसी अच्छे पोस्ट की अगर आप लेना चाहते हो, तो
तो उसमें आपका ए टू जेड वेरिफिकेशन होता है। ए टू जेड कहने का मतलब आपका घर पे वेरिफिकेशन वेरीफायर एजेंट जाते हैं, वो वेरीफाई करते हैं, आपके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन से इंक्वायरी की जाती है कि हाँ ये बंदा का क्राइम कोई रिकॉर्ड तो नहीं है। इसका रीज़न है, इसका रीज़न है, प्राइवेट जॉब अगर आप करने जाते हो तो 10 लाख का मिनिमम, 10 लाख का एसेट कंपनी का आपके पास होता है, मिनिमम 10 लाख का, गॉट इट। उसके डॉक्यूमेंट्स, उसके बिजनेस डेटा, ये सारे एसेट हम बोलते हैं, ये सब एसेट है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं। लेकिन जब आप गवर्नमेंट जॉब करने जाते हो तो गवर्नमेंट जॉब में तो ऐसे ही बहुत से, मतलब यू कैन अज्यूम कि लोग चोरी काफ़ी करते हैं, ये सब जानता है, हर जगह की ये बातें हैं। एंड यू हैव टू स्पेसिफाई अगर कोई आपका रिलेटेड एक्सपीरियंस या स्किल्स है, कोई सर्टिफिकेशन है, सपोज आज का ट्रेनिंग का आपको सर्टिफिकेशन मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा। सेम अगर यही कोर्स अगर आप कहीं बाहर से करते हो, उसका सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। तो यू नीड टू ऐड दोज काइंड ऑफ सर्टिफिकेशन, वो सारे सर्टिफिकेशन आप, सर्टिफिकेट आपको ऐड करने पड़ेंगे अपने रिज्यूम में। ओके आपका, मैं बार बार बोल रहा था स्टार्टिंग से, एक पोर्टफोलियो का। सो फॉर दैट पर्पज यू नीड टू कनेक्ट विद सर्टेन कंपनीज टू बिल्ड योर प्रोफाइल, टू बिल्ड योर पोर्टफोलियो, कि आपके पास जॉब कॉल्स जाए। आपको जॉब के लिए भटकना नहीं है, लोग खुद आपको कॉल करेंगे, वो प्रोफाइल आपको बनाना पड़ता है, गॉट इट। सो फ्रेशर्स की काफ़ी वैकेंसीज आती है, देन ऑन दैट बेसिस यू नीड टू बिल्ड योर प्रोफाइल। एंड टाइम टू टाइम आपको अपने रिज्यूम को एडिट करना पड़ता है और किसी अच्छे जानकार पर्सन से उसको वेरीफाई करवाना बहुत जरूरी होता है कि मैंने ये रिज्यूम लिखा है, मैंने ये बनाया है, इट इज़ करेक्ट और नॉट, इसका ग्रामेटिकल, इसके कंटेंट, ये सारे चीज़ें करेक्ट हैं या नहीं, गॉट इट। दीज आर दी सैम्पल रिज्यूम, ये कोई सैम्पल रिज्यूम है, मैंने इसको क्रॉस किया है बिकॉज ये रिज्यूम वैलिड नहीं है, ये रिज्यूम वैलिड नहीं है, गॉट इट। देन दिस इज द वैलिड रिज्यूम डैट आवर कंपनी इज प्रोवाइडिंग, सो दिस इज अ वैलिड रिज्यूम, गॉट इट। सिमिलरली आप ये देखो, ये कोई रिज्यूम है, दिस इज ऑफ साइबर कैफे रिज्यूम, जहाँ पे ये जॉब, एनी प्रॉब्लम गाइज? सो दिस इज, ये रिज्यूम जो है यहाँ पे आप देखो, ये कोई रिज्यूम बनाया है अपना, यहाँ पे बगल सबसे टॉप पे बायोडाटा का सिंबल है, दो लड़के और लड़कियों का हाथ मिला हुआ है, ये जैसे लग रहा है शादी ब्याह का कुछ रिज्यूम बना हुआ है, शायद शादी ब्याह के पर्पज से ये बना हुआ है। सो दिस टाइप ऑफ थिंग इज नॉट गुड, दिस टाइप ऑफ थिंग इज नॉट आई कैचिंग। आपका पास कुछ ऐसा होना चाहिए जो कि आप दूसरों का ध्यान अपनी तरफ खींचे, जैसे लाइक एग्जांपल स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद ऐसे पर्सन थे कि उनसे लोग अट्रैक्ट होते थे, गॉट इट। सो आपको अपने आप को वैसा बनाना पड़ता है, उस माहौल से, जिस माहौल में अभी आप लोग हैं उस माहौल से आपको अपने आप को दूर करना पड़ता है। हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, हम बिहारियों की, या आप सब हमारे भाई बंधु हैं, तो एक प्रॉब्लम होती है कि हम लोग हमेशा दूसरों पे फोकस करते हैं। अरे मेरे में ये कमी है, मैं अच्छे से इंग्लिश नहीं बोल पाता हूँ, मुझे कैसे जॉब मिलेगा। भाई मेरे, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। मैं हमेशा इंग्लिश बोलता हूँ, अभी मुझे ज़रूरत पड़ी है तो मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ, गॉट इट। मतलब बस ये होता है कि आप अपनी चीज़ों को, जो आप जानते हो उसको आप अपनी भाषा, अपने नॉलेज को आप कैसे शेयर करते हो दूसरे से, मैटर ऐसे करता है। आप सभी एक मूवी देखे होंगे, लाइक थ्री इडियट में जब राजू रस्तोगी जॉब लेने जाता है तो उसका एटीट्यूड, वो कैसे रिएक्ट करता है इंटरव्यूअर पे, इंटरव्यूअर फिर उसको वापस बुला करके उसको जॉब देता है। तो उन चीज़ों पे आपको फोकस करना पड़ेगा। आपको डरने की जरूरत नहीं है, बहुत जॉब है मार्केट में, आपको डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपके अंदर कुछ तो ऐसा होना चाहिए जो कि आपको दूसरों से अलग बनाए। गांव देहात में एक कहावत है, बहुत से पेरेंट्स होते हैं जो अपने बच्चे को बताते हैं, अरे उसका लड़का तो पढ़ने में फेलियोर था लेकिन उसको जॉब कैसे लग गया। आप सभी लोग हमेशा दूसरों से कंपेयर भी करते होंगे, अरे वो लड़का तो ऐसा था, पढ़ने में भी ज़्यादा तेज़ नहीं था, उसको जॉब कैसे लग गया।
दोस्त ऐसा नहीं होता है, पढ़ने में तेज नहीं था, आई एग्रीड, मैं यकीन करता हूँ कि हाँ वो पढ़ने में तेज नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी उसको जॉब लग गया। यार कुछ तो उसके अंदर था, उसके अंदर कुछ तो था। व्हेन आई वाज लर्निंग इन माय इंजीनियरिंग कॉलेज, तो उस समय मुझे जॉब नहीं लगी थी, मुझे उस समय जॉब नहीं लगी थी, लेकिन एक हमारे बगल के कॉलेज में एक ऐसा लड़का था जो मेरे से, मैं तो पढ़ने में बहुत अच्छा खासा था, वो पढ़ने में एकदम फेलियोर था। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ और ये रियल लाइफ का एग्जांपल है, इफ़ यू नीड आई विल गिव यू द प्रूफ एज वेल। वो लड़का पढ़ने में फेलियोर था, मतलब इंजीनियरिंग में उसका फर्स्ट डिवीजन मार्क्स तक नहीं था 60%, और मेरा मार्क्स 90% से अबव है। लेकिन जब वो जॉब लेने गया, तो इंटरव्यूअर उससे पूछता है, यार तुमको कुछ तो आता ही नहीं है, तुम्हारे अंदर है क्या? इंटरव्यूअर भी उसका मजा लेने लगे। तो वो बोलता है कि सर आप मुझे 10 मिनट का टाइम दे दो, मैं बताता हूँ कि मेरे अंदर क्या है, उसका नाम है लड़के का अंकित अरुण, अभी वो लड़का पटना का है, और वो लड़का नियर अबाउट 1.5 करोड़ के पैकेज पे है कैलिफोर्निया में, माइक्रोसॉफ्ट में 1.5 करोड़ के पैकेज पे है कैलिफोर्निया में। वो लड़का 10 मिनट का टाइम लिया और जितने भी इंटरव्यू के पैनल बैठे हुए थे वो सारे का पेंटिंग बना डाला, तो आप कहोगे कि सर पेंटिंग बनाने से उसको जॉब कैसे लग गया? तो दोस्त एक चीज बताता हूँ, बड़ी बड़ी कंपनियां जो लाइमलाइट में होती है ना, आप कभी बड़े शहरों में जाना, जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती है वो मतलब राजाओं के महलों से भी बहुत सुंदर होती है। वहां पे एक सुई भी अगर गिर जाता है ना तो वो आसानी से दिख जाएगा आपको कि अरे वहां गिरा हुआ है, कंपनियां ऐसी होती है। गॉट इट? कंपनियों को सजा के रखा जाता है, एक पेंटिंग कंपनियों में जो दीवार पे लगी हुई होती है उसका कॉस्ट करोड़ों में होता है। तो वो इंटरव्यूअर पैनल सोचे कि चलो इस बंदे को अगर मैं हायर करता हूँ तो ये कुछ ना कुछ हमारी कंपनी के लिए जरूर करेगा, जो हम पेंटिंग बाहर से खरीदते हैं ये चलो इसको उस काम में लगा देंगे। गॉट इट? और उसका लाइफ आज बहुत ही आगे चेंज है। तो अपने आप को कभी कम मत आंको, जो कुछ भी जानते हो बस उसको एग्री करो कि हाँ मुझे बस यही आता है, लेकिन जो मैं जानता हूँ वो 100% जानता हूँ, आधा अधूरा ज्ञान नहीं। जिस चीज में महारत है उसको लिखो, उसको अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करो और दुनिया के सामने उसको एक्सपोज करो। यू हैव टू एक्सपोज योर सेल्फ, अदरवाइज कोई ये नहीं जानेगा कि हाँ इसमें सपोज डैट किसका मन, कोई राजकुमार है या कोई भी, कि उसको ये चीज पता है, कोई कैसे जानेगा? आपको अपने आप को बेचना पड़ेगा। दीज आर द फॉर्मेट विच इज अ गुड फॉर्मेट दैट माई कंपनी इज प्रोवाइडिंग। सो दिस थिंग, नाउ कमिंग टू पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। सो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट क्या होता है? पर्सनैलिटी डेवलपमेंट बेसिकली कि दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, और ये मैं जब DAV में पढ़ रहा था तो वहाँ पे एक बुक था धर्म शिक्षा। गॉट इट? तो धर्म शिक्षा मैं काफ़ी उस बुक से सीखा हूँ, अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट भी किया है। कहीं भी किसी कॉलेज या स्कूल्स में इंसानों स्टूडेंट्स के डेवलपमेंट पे, स्टूडेंट का इंटरनल डेवलपमेंट, पर्सनालिटी डेवलपमेंट मींस इंटरनल डेवलपमेंट, उस पे काम नहीं किया जाता है, उसके लिए कोई क्लासेस नहीं होती है, ये आपको खुद से करना होता है। हाँ जब आप बाहर निकलते हो आपको लगता है कि हाँ इसके मुझे कोर्सेज करनी है तो 10-15 दिनों का आपको क्लासेस लेना मैंडेटरी हो जाता है। इवन कंपनियों में इसकी ट्रेनिंग दी जाती है, तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट कहने का मतलब कि बचपन में अपने माता पिता से कहावत भी सुने होंगे कि पुत्र के मतलब पुत्र का जो आगे क्या करेगा उसको बचपन में दिखने लगता है, मैंने सुना है। तो जैसे APJ अब्दुल कलाम, बचपन में न्यूज़पेपर बेचते थे, आप सब लोग आई डोंट नो कहानी सुने हैं कि नहीं। बिल गेट्स, दुनिया का सबसे धनी व्यक्ति,
तो ये इंसान लोग कभी, अब्दुल कलाम तो बहुत पढ़ाई किए, लेकिन बिल गेट्स तो स्कूल ड्रॉप आउट है। तो हम लोग क्या समझते हैं, हमारे बिहार में हम लोग क्या समझते हैं कि जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है, कि दाढ़ी मूछ क्लीन से पूरा कर लिया, अच्छे कपड़े पहन लिए, परफ्यूम मार लिए। यार दोस्त, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का मतलब वो नहीं है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट का वो मतलब नहीं है कि जिम जाना, बॉडी सॉडी बना लिए, अच्छे कपड़े पहन लिए, ऐसा नहीं है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट का मतलब होता है, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ, आप कितने ध्यान से उसको सुन रहे हैं, आपका नॉलेज ग्रैप्सिंग पावर क्या है, आप कितना अच्छा सुनते हैं, आप कितना अच्छा बोलते हैं, गॉट इट? आप दूसरों की मदद किस हद तक जाके करते हैं, गॉट इट? आपका बिहेवियर क्या है? अगर जिंदगी में आपके पास कोई प्रॉब्लम्स आता है, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे हैंडल करते हैं? अगर कंपनी में कोई क्राइसिस आ गया, तो उस क्राइसिस के दौरान अगर आपका कंपनी का मैनेजमेंट बोलता है कि भाई मेरे दोस्त मेरे, मैं तुमको सैलरी नहीं दे पाऊंगा 2-4 महीने, तो आप उस सिचुएशंस को कैसे हैंडल करते हैं? आप उस सिचुएशंस को कैसे हैंडल करते हैं? दिस टाइप ऑफ थिंग कम्स अंडर योर पर्सनालिटी डेवलपमेंट। लाइक फॉर सम एग्जाम्पल, महेंद्र सिंह धोनी को सब कोई पसंद करता है, महेंद्र सिंह धोनी को सब कोई पसंद करता है। महेंद्र सिंह धोनी और एक बॉलीवुड का कोई एक्टर सामने अगर आके खड़ा हो जाए, तो आई होप कि लोग महेंद्र सिंह धोनी को सबसे ज्यादा लाइक और पसंद करेंगे, राइट? इसका रीजन क्या होता है? इसका रीजन ये होता है, बॉलीवुड के एक्टर्स अच्छे कपड़े बॉडी सॉडी बना करके सामने आ जाएंगे, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी का जो डिसिप्लिन्ड अप्रोच है, जब ग्राउंड में होता है, तो कैसे पूरे टीम को अपने साथ रखता है, कैसे पूरे टीम को एक साथ बांध करके अपने साथ रखता है, गॉट इट? कैसे वो डिसीजंस लेता है, वो महेंद्र सिंह धोनी को यूनिक बनाता है। राहुल गांधी को सब कोई पप्पू बुलाता है, गॉट इट? लेकिन मोदी जी का जो, मोदी जी गलत बोलते भी हैं, फिर भी लोगों को उनकी बातें अच्छी लगती है, गॉट इट? मीडिया में अगर ये बात चलती है कि मोदी जी अपने बात के पक्के नहीं है, तो कुछ हद तक ये सच भी है। ऐसे ही तो कुछ आती नहीं है, ऐसे ही तो लोगों की धारणा मन आती नहीं है, लेकिन लेकिन वो इंसान अपने आप को प्रेजेंट कैसे कर रहा है, वो इंसान का बॉडी लैंग्वेज क्या है। राहुल गांधी जब बोलता है, तो उसके दिमाग में कुछ और चल रहा होता है, उसके मुंह से कुछ और निकलता है, गॉट इट? सो ये सब पर्सनालिटी का है, ये सारी चीजें पर्सनालिटी के कैरेक्टरिस्टिक्स है, गॉट इट? सो आपका कैरेक्टर, आपका थिंकिंग पावर, ये सारी चीजें आपका पर्सनालिटी बनाता है। दीज आर योर पर्सनालिटी डेवलपमेंट। सो पर्सनालिटी डेवलपमेंट बेसिकली होता है अपने आप के ऊपर टाइम इन्वेस्ट करना, अपनी पर्सनालिटी को बनाने के लिए। टाइम इन्वेस्ट करना मतलब जिम में जाके नहीं, अपने अंदर अपनी आत्मा को उस तरह से मैच्योर करना कि हाँ, आप कोई प्रॉब्लम आए तो हम हतोत्साहित नहीं होंगे, हम डट के मुकाबला करेंगे। कहीं पे कुछ डिसीजन लेना है, तो मैं जो डिसीजन लूंगा, एक बार में मैं सोचूंगा कि हाँ, मुझे ये करना है तो करना है, मैं बार बार अपने डिसीजंस को मैं नहीं चेंज करूंगा। महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसा क्रिकेटर है जिससे एम्पायर्स भी डरते हैं, एम्पायर्स तक जाकर इशारों इशारों में उनसे सजेशन लेते हैं, गॉट इट? आप सबको ये चीजें पता होगी। सो दीज आर द फ्यू ट्रेट्स ऑफ पर्सनालिटी डेवलपमेंट दैट आर योर पब्लिक स्पीकिंग, कि आप लोगों के सामने कैसा बोलते हो। पॉलिटिशियंस का एग्जाम्पल, जो आपके यहाँ बोलने के लिए आपके लोकल एमएलए वगैरह जाते हैं, आप उससे जज कर सकते हो कि कैसा एमएलए है। अभी वोटिंग का टाइम आ रहा है ना बिहार में, तो आप जज कर सकते हो कि हाँ, ये इंसान कैसा है। सो अपने अपने आप के ऊपर यू हैव टू वर्क ऑन दिस काइंड ऑफ थिंग, और इसके लिए लोग पे करके कोर्सेज लेते हैं, ओके? सो पब्लिक स्पीकिंग, डीलिंग विथ प्रॉब्लम, जो मैंने पहले बताया कि प्रॉब्लम के साथ कैसे डील करते हो। आपका बिहेवियरल स्किल की मैं जब इंडियन आर्मी और इंडियन नेवी का मैं कॉन्फ्रेंस आउट हूँ फॉर लेफ्टिनेंट पोस्ट, आई एम अ कॉन्फ्रेंस आउट पर्सन फ्रॉम दैट टू प्लेस, तो वहाँ पे एक बिहेवियरल स्किल्स को चेक किया जाता है कि आप
सर्टेन प्रॉब्लम पे कैसे रिएक्ट करते हो, और इंटरव्यू में लोग इसको पूछते हैं, लोग इसको चेक करते हैं, लोगों की स्क्रीनिंग होती है, तभी जाके मोटी रकम की सैलरी मिलती है. गॉट इट? सो इन स्किल्स को आपको अपने ऊपर काम करना पड़ता है. एंगर मैनेजमेंट, एंगर मैनेजमेंट, सपोज डैट आपको आपको जो गुस्सा आता है तो उस समय आप कैसे रिएक्ट करते हो, आप गुस्से को एक्सपोज करते हो या अकेले रूम में जाकर के रो लेते हो, अपना गुस्सा दीवालों पे निकालते हो, एंगर मैनेजमेंट उसको बोलते हैं. ऐसा नहीं है कि गांव में अगर आपको कुछ कोई बोल दे तो आप तुरंत मारने मरने पे उतर जाते हो. दिस काइंड ऑफ थिंग डजंट मेक योर पर्सनालिटी, यू हैव टू वर्क ऑन दैट. आपका बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज जो दिखता है वो बिकता है. मैंने पहले भी एक बात बोला है. तो आपका बॉडी लैंग्वेज इंडिकेट करना चाहिए, जैसे मैं अभी बैठा हूँ वैसे, अभी देखो मुझे, कोई इंसान ऐसे बैठे हैं, ऐसे कुछ कर रहे हैं, इट इज़ नॉट गुड. बॉडी लैंग्वेज मीन्स यू हैव टू बी स्ट्रिक्ट. आपका गर्दन से लेकर के पूरा नीचे, तो लोग इंटरव्यू में इसको जज करते हैं. इट इंडिकेट्स योर पर्सनैलिटी. आपका रिलेशनशिप स्किल्स की आप दोस्त, रिलेशनशिप मीन्स ऐसा नहीं कि आप लड़के लड़कियों वाली रिलेशनशिप, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट. रिलेशनशिप मीन्स आप दूसरों के साथ आपका रिलेशन कैसा है, आप दूसरों को किस हद तक जाके हेल्प करते हो. देन आप फ्रेंड मेकिंग स्किल्स मतलब कि आप लोगों से दोस्ती कैसे करते हो. लेकिन एक चीज मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि दोस्ती सबसे करो, लेकिन हद पार करके जो दोस्ती जो होती है ना, वो दोस्ती अपने से 10 गुना ऊपर लेवल के लोगों से करो. बचपन में या क्लास मुझे तो याद भी नहीं है, आई थिंक 10th या 11th में आप लोग मीन पढ़े होंगे. मैथमेटिक्स का एक टर्म है मीन. तो मीन है क्या होता है, एवरेज होता है. सपोज आपके 10 दोस्त है, 10 दोस्त का सपना है कि मुझे महीने का 1,00,000 रुपये कमाना है. उस 10 दोस्त का एवरेज निकालोगे तो एवरेज इनकम क्या होगा, 1,00,000 होगा. वहीं पे अगर आपके 10 दोस्त है, उनका सपना है 1,000 रुपये महीने का कमाना, तो एवरेज इनकम क्या होगा, 1,000 रुपये. तो जैसे आपके आसपास के लोग होंगे, आप वैसे ही बनते चले जाओगे. तो यू हैव टू वर्क ऑन दैट. फूड हैबिट मीन्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. गांव में लोग जो भोज खाने जाते हैं तो लोग जितना मिला वो खाने लगते हैं, नहीं, लेकिन कंपनियों में बहुत हर वीकेंड में पार्टी होती है, छुट्टा पार्टी होती है. जितना खाओ पियो ऐश करो मौज करो, कम से कम हर महीने में एक पार्टी तो हो ही जाती है. तो उन सारे बड़े बड़े लोगों के सामने में आपका ईटिंग स्किल्स क्या है, उन चीज़ों पे भी लोग फोकस करते हैं. आपका फिजिकल फिटनेस, यू नो अबाउट इट. आपका लर्निंग स्किल, आप चीज़ों को कितने तेजी से सीखते हैं. आपका कम्युनिकेशन स्किल, आप दूसरों अपनी बात को दूसरों के सामने कैसे रखते हैं. आपका स्ट्रेस मैनेजमेंट, लाइक एंगर मैनेजमेंट. देन पहले ही मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि डिसीजन मेकिंग स्किल, कि आप कितनी जल्दी चीज़ों को डिसाइड करते हो. टाइम मैनेजमेंट, बहुत ऐसा होता है ना कि लोग ऐसे सोचते हैं कि यार मुझे एक चैप्टर आज पढ़ना है, लेकिन कि कोई उसे 2 घंटे में पढ़ लेता है और कोई उसे 24 घंटे में भी नहीं पढ़ पाता है. सो यू हैव टू मैनेज योर इंटायर लाइफ. यू हैव टू, तो लाइफ को मैनेज करने के लिए आपको अपने टाइम को मैनेज करना पड़ेगा, और टाइम मैनेज करने के लिए आपको इंटायर डे को मैनेज करना पड़ेगा 24/7. दैट इज योर टाइम मैनेजमेंट. पॉजिटिव थिंकिंग के हेल्प से आप कुछ भी कर सकते हो. एनीथिंग इज पॉसिबल बाय द हेल्प ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग. यू हैव टू थिंक ऑलवेज पॉजिटिव. निगेटिविटी जो है इंसान के अंदर फियर लाता है, डर पैदा करता है. निगेटिव सोच वाले इंसान से हमेशा दूर रहो. निगेटिव थिंकिंग वाले इंसान के अंदर डर आता है, और पॉजिटिव थिंकिंग वाले इंसान के अंदर जीत होता है, सक्सेस होता है. रात को सोने जाना तो इन सब टॉपिक्स पे सोचना. देन गोल सेटिंग एक होता है शॉर्ट टर्म गोल एंड लॉन्ग टर्म गोल. प्रोजेक्ट में भी, कंपनियों में भी बहुत सारे गोल सेटिंग होते हैं कि हाँ मुझे इस क्लाइंट का प्रोजेक्ट डिलीवरी करना है 2 दिन के अंदर. डेट आर गोल्स, छोटे छोटे गोल्स होते हैं.
तो आप अपने गोल्स को ब्रेक कर दो स्मॉल स्मॉल पीसेस में कि हाँ मुझे आज दिन में ये चीज खत्म करना है. दैट इज योर गोल सेटिंग. फियर मैनेजमेंट एंड स्ट्रेस मैनेजमेंट. फियर मैनेजमेंट इज नथिंग, जस्ट आप अपने डर को कैसे मैनेज करते हो. तो मुझे अगर किसी चीज़ों से डर लगता है तो मैं वो चीज़ कर डालता हूँ. मैं अपनी बात बता रहा हूँ. फियर मीन्स डर का मैनेजमेंट. आप डर से कैसे निपटते हो. कोई आपको डरा देगा, अरे यार तुम जाओगे बाहर मेट्रो सिटी में जॉब करने के लिए, जॉब नहीं मिला तो क्या करोगे. यार अगर हम घर से ये सोच के निकलेंगे कि बड़े बड़े शहरों में रेड लाइट और ग्रीन लाइट होता है ना, ग्रीन जब होता है तो गाड़ी आगे बढ़ता है, तो हम अपने घर से सोच के ये निकलेंगे कि हमारे घर से निकलने के बाद जो पहला लाइट होता है अगर वो ग्रीन हो जाएगा तो अपने घर से निकलेंगे. यार तो हम अपने घर से पूरे दिन में कभी निकल पाएंगे? नहीं निकल पाएंगे. गॉट इट? यू हैव टू फेस द चैलेंज. आपको चैलेंज आएगा. महेंद्र सिंह धोनी का मूवी भी देखे होगे तो उसमें उसका जो खड़गपुर रेलवे स्टेशन पे वो जो बैठा होता है तो वहां पे उसको समझाता है, उसका हेड टीटी जो होते हैं वो समझाते हैं कि तुम अपने डर को, लाइफ जो है स्टक करेगा, लाइफ पंजा मारेगा, तुम उसको कैसे हैंडल करते हो वो तुम पे डिपेंड करता है. सो यू हैव टू हैंडल इट. यू हैव टू हैंडल इट. देन स्ट्रेस मैनेजमेंट आई ऑलरेडी डिस्कस्ड. सो पर्सनालिटी डेवलपमेंट जो है इस बचपन से ही आ जाती है. बहुत ये इनहेरिटेड होता है, आपके पेरेंट्स से भी होता है, आपके पेरेंट्स का कुछ गुण आपके अंदर आया. तो इन सारी चीजों पे हम बात कर चुके हुए हैं. देन दीज आर दी पर्सनल डेवलपमेंट लाइक सेल्फ अवेयरनेस. आप चीज़ों आपके आसपास जो भी घटनाएं घट रही है कैसे अपने आप को अवेयर करवाते हो. सेल्फ नॉलेज, आइडेंटिटी, टैलेंट्स, पोटेंशियल, ह्यूमन कैपिटल, क्वालिटी ऑफ लाइफ, ड्रीम्स डेट इज सपने, एस्पिरेशंस कि आपको क्या चाहिए. एट द एंड सबको कुछ ना कुछ चाहिए होता है. आप अपने लाइफ से क्या चाहते हो. सो ये सारी चीज इंसान को अपने आप को डेवलप करवाता है. गॉट इट? देन दीज आर द फ्यू प्रोसेस ऑफ आवर पर्सनालिटी दैट हम दूसरों से कैसे रिलेशनशिप बनाते हैं. वन सेकेंड. सॉरी. सो हम दूसरों से कैसे रिलेशनशिप बनाते हैं, हमारा मैनर्स क्या है, हमारा प्रेजेंटेशन स्किल्स क्या है. इलिमिनेशन ऑफ निगेटिव एनर्जी एंड एटीट्यूड. हम निगेटिव एनर्जी को अपने से दूर रखे, बाइकाट करो निगेटिव एनर्जी को. मैंने पहले भी इस पॉइंट को ऐड किया है. और एटीट्यूड, एक कहावत आई डोंट नो आप लोग जानते हैं कि नहीं, लेकिन व्हेन आई वाज इन क्लास 10, जब मैं क्लास 10 में था तो वन ऑफ माय फ्रेंड गिफ्टेड मी वन मीन्स स्टैचू. एक कोई दोस्त मुझे एक स्टैचू दिया था, उसपे एक लिखा हुआ था कि इट्स योर एटीट्यूड दैट डिटरमाइंस योर लाइफ अल्टीट्यूड. अल्टीट्यूड का मतलब होता है हाइट. हाइट तो इंसान का एटीट्यूड जो होता है ना वो उसकी जिंदगी की सफलता की ऊंचाई को इंडिकेट करता है. गॉट इट? सो अपने एटीट्यूड को हमेशा एटीट्यूड पे काम करना जरूरी होता है. गॉट इट? फिजिकल साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट. आपका अपना फिजिकल डेवलपमेंट एंड साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट, दिस ऑल कम्स अंडर दी पर्सनालिटी एंड आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपको अपने लाइफ से क्या, आपका मिशन है क्या, आपका विजन है फॉर योर लाइफ, आप अपने लाइफ से क्या चाहते हो, आपको क्या करना है, दिस काइंड ऑफ थिंग. देन इसके लिए बहुत सारे लॉ बने हुए हैं. दिस इज वन मैस्लो हायरार्की ऑफ पर्सनल डेवलपमेंट. सो यू कैन गो थ्रू इट. सो हाउ टू इम्प्रूव योर पर्सनैलिटी. आई ऑलरेडी एडेड दिस. मैं पहले ही आई हैव एक्सप्लेन्ड अबाउट दिस कि कैसे आप अपने आप पर्सनैलिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं अबाउट दिस स्लाइड. देन टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वन सेकेंड. टाइप्स ऑफ पर्सनालिटी. सो आप यहाँ पे एज्यूम कर सकते हो कि आपका पर्सनालिटी किस तरीके का है. गॉट इट? अभी अभी इन दिस क्लास, इन दिस प्रेजेंटेशन यू विल एज्यूम कि
कि आपका पर्सनालिटी कैसा है, या है भी या नहीं भी है। अगर नहीं है तो अभी से काम करना है आपको। सो लाइक परफेक्शनिस्ट का एग्जांपल क्या होता है कि जो पूरा अ मैन जिसके जिंदगी में कुछ प्रिंसिपल हो, कुछ मकसद हो, जो अपने मकसद के लिए ही जीता हो। गॉट इट? यार करना है तो करना है, मुझे अपने गांव के लिए ये करना है तो करना है, चाहे उसके लिए जो कुछ क्यों ना हो जाए। लाइक आपका एग्जांपल नारायण मूर्ति, आई थिंक कुछ लोग इनका नाम जानते होंगे, इंडिया की पहली सॉफ्टवेयर कंपनी के मालिक नारायण मूर्ति, जो 10,000 रुपये से अपनी वाइफ के गहने को बेच करके इन्फोसिस कंपनी की स्थापना किए थे। रतन टाटा, इनका नाम लोग सुबह उठ करके इन्हीं का प्रोडक्ट यूज करता है, रतन टाटा। सो दीज आर द एग्जांपल्स। हेल्पर मतलब क्या होता है कि लोगों की मदद करना, ये भी एक पर्सनालिटी का कैटेगरी। कोई अगर आपको कहता है कि यार तुम्हारा पर्सनालिटी हेल्पर कैटेगरी का है, कि लोगों हेल्पर का मतलब ये नहीं कि यार राजमिस्त्री काम कर रहा है तो ईंटें पढ़ा रहे हैं, उसको लोग हेल्पर बोलते हैं, लेकिन इट इज़ नॉट गुड। हेल्पर मतलब कि आप लोगों की मदद कितनी तत्परता से करते हैं। एग्जाम्पल महात्मा गांधी, मदर टेरेसा, दीज आर दी एग्जाम्पल्स। अचीवर्स वो होते हैं जो अपने गोल्स को लेकर के बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, सेल्फ ओरिएंटेड होते हैं, अपने बलबूते करना है तो करना है, लाइक सचिन तेंदुलकर। रोमांटिक, अभी रोमांटिक वर्ड सुनकर के बहुत लोगों के मन में दूसरे ख्याल आ रहे होंगे, लेकिन वो ख्याल से बाहर निकलिए। रोमांटिक मतलब होता है सेंसिटिव फीलिंग, अपने सोच के सागर में डूब करके कुछ लिख देना, अपने सोच के सागर में डूब करके कुछ ड्रॉ कर देना, लाइक कुमार विश्वास अ पोएट, हरिवंश राय बच्चन, सोच के सागर में डूब करके कुछ लिखते जा रहे हैं। दिनकर जी की कविताएं, सोच के सागर में डूब करके लिखते जा रहे हैं। रविंद्रनाथ टैगोर, गॉट इट? एम एफ हुसैन की पेंटर 10 करोड़ तक इसकी बोली लगती है एम एफ हुसैन की पेंटर को, लेकिन बंदा जो ड्रॉ कर देता है लगता है कि यार सामने से कुछ है। तो ऐसे काम ऐसा करो जो दुनिया सलाम ठोके। गॉट इट? असर्टर्स लाइक बिल गेट्स, स्टीव जॉब्स, जो सेल्फ कॉन्फिडेंट होते हैं, प्रोटेक्टिव होते हैं अबाउट देयर वर्क्स, अबाउट देयर कंपनीज, अबाउट देयर वर्क कल्चर। क्वेश्चनर्स, जो ऐसे पर्सन जो क्वेश्चंस पूछते हैं, लोगों का ट्रस्ट जीतते हैं, लाइक रतन टाटा, टाटा ग्रुप के ऑनर, APJ अब्दुल कलाम। आज भी इनके ना होने के बावजूद भी लोगों का इतना भरोसा इनके पास था कि लोग अभी भी इनको याद करते हैं। एडवेंचरस, ऐसे पर्सन जो इनर्जेटिक हैं एंड ऑप्टिमिस्टिक है, और दे वांट टू कंट्रीब्यूट टू द वर्ल्ड, जो पूरे विश्व को कुछ ना कुछ देना चाहते हैं, लाइक एग्जांपल इलॉन मस्क। अगर इलॉन मस्क के बारे में नहीं जानते हो, देन इस सेशन के बाद इस पर्सन के बारे में गूगल करना, यू विल गेट द नॉलेज ऑफ इलॉन मस्क। इलॉन मस्क एक ऐसा इंसान है अमेरिका का जो 22 साल की उम्र में अपनी कंपनी ओपन किया, और आज एक ऐसे सपने पे काम कर रहा है, दो सपने पे, ऐसा रॉकेट लॉन्चर बनाओ जो मंगल पे एक नॉर्मल पर्सन को भी लेके चला जाए, और दूसरा इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स। इस दो सपने पे काम कर रहा है, और काफी विश्व का 20th पोजीशन है पावरफुल मैन में। गॉट इट? ऑब्जर्वर्स वो होते हैं जिज्ञासा वाले पर्सन, जो अभी ही इस सेशन में बहुत ऐसे लोग होंगे जो एकदम बहुत अच्छे से क्यूरियस होकर के सुन रहे होंगे, या बहुत का और भी मन होगा कि यार इसमें मुझे और इन चीज़ों को अपने अंदर मुझे डेवलप करना है, मुझे कुछ कोर्सेज करने हैं। तो दिस टाइप ऑफ पर्सनैलिटी आर ऑब्जर्वर्स। ओके, पेस मेकर्स होते हैं कि चेंज लाना, एकदम से क्रांति लाना, लाइक बिहार का एक क्रांति कौन था, जयप्रकाश नारायण आंदोलन था ना, तो उस वो सब पर्सनालिटी पेस मेकर्स बोलते हैं, लाइक अटल बिहारी वाजपेयी कांग्रेस को पूरा खत्म करके चेंज लाए। गॉट इट? सो दीज आर दी टाइप्स ऑफ पर्सनालिटी। सम फेमस पर्सनालिटीज आर लाइक बिल गेट्स, अब्दुल कलाम, मदर टेरेसा मैम, नारायण मूर्ति, सचिन तेंदुलकर, दिस इज एलॉन मस्क।
नाउ ये सारे पर्सनालिटी टेस्ट होते हैं जब आप इंटरव्यू क्रैक करने जाते हो या अच्छी जॉब के लिए वैकेंसी देते हो. देखो आप गांव से बिलोंग करते हो, इट डजंट मीन कि आप अच्छे पैसे नहीं कमा सकते हो. बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हो, बस करने का तरीका मालूम होना चाहिए. ओके करने का तरीका मालूम होना चाहिए, एक सही डायरेक्शन पता होना चाहिए, और किसी ऐसे पर्सन से कॉन्टैक्ट बना लो जो तुम्हारे सर के ऊपर हाथ रख दे, तो एक डायरेक्शन, पॉजिटिव डायरेक्शन कि यार ऐसे ऐसे मेरा पाथ है, ऐसे ऐसे मुझे ट्रेवल करना है, मुझे वहाँ पहुँचना है. गरीब पैदा हुए हो ना, या मैं भी गरीब पैदा हुआ, तो इट डजंट मीन कि मैं गरीब ही मर जाऊँगा. एक कोशिश लाइफ में कर सकते हो एक अच्छा प्रोफेशनल बन के अच्छे पैसे कमाने का. गॉट इट? सो ये सारे टेस्ट होते हैं जब भी आप, और ये टेस्ट बातों ही बातों में लोग टेस्ट कर लेते हैं. बातों ही मैं आपसे बात करूंगा और मुझे पता चल जाएगा कि आपका इमोशनल नेट कंट्रोल क्या है, आपका एम्बिशंस क्या है, आप कितने एम्बिशियस हो, आप डिसीजन किस तरीके से डिसीजन ले सकते हो, अगर कंपनी में कोई प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम को कैसे हैंडल करोगे, अगर कोई नया क्लाइंट के साथ डील करना है तो उस क्लाइंट को आप कैसे पटाओगे. बातों ही बातों में लोग इसको जज कर लेते हैं. साइकोलॉजिकल पर्सन बैठे होते हैं वहां पे. गॉट इट? बॉडी लैंग्वेज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट यू कैन, यू हैव टू थिंक अबाउट योर बॉडी लैंग्वेज. नाउ फ्यू लीडरशिप क्वालिटीज, एक अच्छे लीडर के लिए क्या क्या लीडरशिप क्वालिटी होना चाहिए. सपोज आप ज्वाइन करोगे जॉब एज अ प्रोफेशनल, लेकिन बाद में पूरे टीम को आपको मैनेज करना पड़े, किसी बड़े पोस्ट पे आप चले गए, आपको टीम को मैनेज करना है, तो आपके पास एक अच्छा करेज होना चाहिए, सेल्फ कंट्रोल. आप सेल्फ कंट्रोल कहने का मतलब कि अगर आपको गुस्सा भी आ रहा है अपने जूनियर्स पे, तो उसको यार कंट्रोल करो, उसको और मोटिवेट करो. दैट इज योर सेल्फ कंट्रोल. सेल्फ कंट्रोल मतलब अपने आप को वश में कर लेना कि नहीं यार, कंट्रोल कंट्रोल कंट्रोल. ओके हर किसी के साथ जस्टिस एंड फेयरनेस. ओके सही है तो सही है गलत है. गॉट इट? ईमानदार होना. दीज आर द लीडरशिप क्वालिटीज. द हैबिट ऑफ डूइंग मोर देन बीइंग पेड ऑफ. एक अच्छा लीडर बनने के लिए दिन रात काम करना पड़ता है. अगर आपको पैसे एक दिन का मिल रहा है 1,000 रुपये, अगर आप उस 1,000 रुपये के बदले 5,000 का काम कर रहे हो, तो किसी न किसी दिन आपका वो वक्त आएगा कि आपसे ऊपर जो टॉप में लोग बैठे हुए हैं उसका फोकस आपके ऊपर जाएगा, और 5,000 आपको मिलना चाहिए तो आपको 50,000 मिलेगा. ऐसे चीजें होती हैं, मेरे साथ हुआ है. देन द हैबिट ऑफ, वन सेकेंड, आई थिंक योर प्रोफेसर इज नॉट हेयर. अंकित ओके सो देन अप्लीजिंग पर्सनालिटी, सिंपैथी एंड अंडरस्टैंडिंग, दूसरों के लिए सिंपैथी रखना, आपस में मेल मिलाप रखना. सो दीज आर द लीडरशिप क्वालिटी. दूसरों को कोऑपरेट करना, कोई चीज़ का सब्जेक्ट का मास्टरी होना, नॉलेज होना, पूरी जिम्मेदारी लेना. पूरी जिम्मेदारी लेना इज ऑल्सो अ लीडरशिप क्वालिटी. देन आपके पास एक प्लान होना चाहिए फ्रॉम स्टार्ट टू एंड. सो This is the end of our session. This is the end of our session. One second. Wait. Ankit is there or not? Ankit, if you are there. Okay. I am there. Okay. So, dear participant, if there is any doubt, any question, you can ask him. One second. Let me finish that first. So, after that, the today agenda is completed. Then guys, for once, few suggestions from my side, because ki industry mein itne saal se main kaam kar raha hoon, and I belongs from Bihar, so something mere dil mein kuch hai wahan ke logon ke liye. So whatever you are, boy or girl, aapke life ke samne abhi do path hai. Jab aap final year mein ho ya fir freshers bhi ho,
देन आपको या तो जॉब चाहिए या फिर आप आगे और पढ़ाई करना चाहते हो. सो इट्स अ टाइम टू डिसाइड एंड फ्यू सजेशंस फ्रॉम माई साइड दैट यू कैन गो थ्रू इट. देन आफ्टर फ्यू सर्विसेज दैट माई आई एम प्रोवाइडिंग दिस टाइप ऑफ ट्रेनिंग कोर्सेस एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम्स दैट मी एंड माई कंपनी माई टीम इज प्रोवाइडिंग. दिस इज माई पार्ट टाइम वर्क दैट आई एम डूइंग जो मैं करता हूँ. सो फॉर दैट इफ यू नीड एनी फ्यूचर असिस्टेंस देन यू कैन आप लोग मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं. ओके सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड. थैंक यू एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस देन प्लीज लेट मी नो. प्लीज लेट मी नो. आई एम एबल टू आंसर योर ऑल क्वेश्चंस. अगर कोई डाउट है तो प्लीज आस्क मी. आई एम हैप्पी टू आंसर योर ऑल क्वेश्चन. मुझे बहुत खुशी होगी कि आपके क्वेश्चन का मैं आंसर कर. पार्टिसिपेंट्स यदि आपके मन में कोई क्वेश्चंस है तो क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं. अपने माइक को अनम्यूट कीजिएगा. अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं. हेलो सर. या बताइए. बोल रहे हैं कि जैसे इंटरव्यू में लोग जाते हैं तो बोलते हैं कि आपका आपको सैलरी कितना चाहिए. हम लोग का क्या रिस्पॉन्स होता है? गुड क्वेश्चन गुड क्वेश्चन. तो सैलरी कितनी चाहिए तो एक चीज़ पहले मैं बताता हूँ. सबसे पहले आप उस कंपनी का डिटेल इकट्ठा कीजिए कि कंपनी कितनी बड़ी है. गॉट इट. अगर छोटी कंपनी है तो वहाँ पे आप ये बोलो कि सर कंपनी का जो नॉर्म्स है, कंपनी का जो रूल एंड रेगुलेशन है, कंपनी की जो पॉलिसी है, मैं उसके उस पॉलिसी के अकॉर्डिंग जाना चाहूँगा. Got it. और कंपनी की पॉलिसी अंदर की बात बताता हूँ. कंपनी की पॉलिसी ऐसी होती है कि कंपनी जो है ब्रांडेड कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ. छोटी कंपनी को तो टारगेट करो ही मत करो. छोटी कंपनी को टारगेट करोगे तो लाइफ वहीं का वहीं रह जाएगा. बड़े कंपनी को टारगेट करो, धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जाओगे. तो कंपनी का पॉलिसी ऐसी होती है कि वो उसका एक स्पेसिफिक अमाउंट होता है कि हाँ मुझे फ्रेशर को 4 लाख रुपये सालाना देना है, 25,000 मंथली देना है, उससे कम मुझे देना ही नहीं है. ओके सो अगर फ्रेशर्स के लिए सबसे बेहतर है कि आप ऐसे जवाब दो कि मैं कंपनी की पॉलिसी के साथ जाना चाहूँगा. जो भी पॉलिसी है कंपनी का मैं उसके साथ जाना चाहूँगा. अदरवाइज मैं इसको डिस्कस करूँगा एचआर राउंड में. एचआर डिस्कशन होता है, ह्यूमन रिसोर्स राउंड. मैं उस राउंड में मैं डिस्कस करूँगा. क्या मैं आपका आंसर दे पाया? Yes, is okay. Anyone, और कोई स्टूडेंट जिन्हें कोई डाउट है तो अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं. हेलो सर. या टेल मी सर. जैसे कि अगर हम किसी भी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाते हैं जॉब के लिए, हाँ, तो वो वहाँ पे मेरे से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैं आपको अपने पास जॉब के लिए क्यों रखूँ. Right. तो इसके लिए सुटेबल जवाब क्या होगा? अब सुटेबल जवाब, अब ये इट्स ये क्वेश्चंस थोड़ा सा फिल्मी भी है और ऐसा लोग पूछते हैं. मैं भी इंटरव्यू लेता हूँ तो ऐसा मैं पूछता हूँ. लोग इसका जवाब देते हैं अपने अपने लैंग्वेज में. तो आपको याद होगा अभी मैं कुछ देर पहले 3 टॉपिक पे काफी फोकस कर रहा था. आपके हॉबीज, आपका स्ट्रेंथ और आपका वीकनेस फोकस कर रहा था मैं. यस सर. तो सपोज आप क्विक लर्नर हो. थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि आपका जो एबिलिटी है वो क्विक लर्निंग एबिलिटी है. आप चीजों को बहुत जल्दी सीखते हो, ठीक है. तो आप वहां पे उसको ऐसे जवाब दोगे कि सर मेरे अंदर एक ऐसी आदत है कि मैं कोई भी चीज अगर सीखता हूँ, मैं कोई भी चीज बहुत जल्दी सीख करके इम्प्लीमेंट कर देता हूँ. अगर आप मुझे रखेंगे तो अगर कोई आपका दूसरा इम्प्लॉई कोई चीज को 2 दिन में इम्प्लीमेंट करेगा तो मैं उसको 2 घंटे में इम्प्लीमेंट करके दिखा सकता हूँ, जिससे आपकी कंपनी को बहुत बेनिफिट होगी, आपकी कंपनी का कॉस्ट बचेगा. गॉट इट. आई एम एबल टू आंसर? यस सर. ओके थैंक यू. एनीवन? Anyone?
अंकित आर और कोई पार्टिसिपेंट जो क्वेश्चन पूछना चाहते हैं? यस यस आई एम देयर। और कोई पार्टिसिपेंट किन्हीं को और कोई किसी तरह डाउट है तो पूछ सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो अमन कुमार। हेलो हेलो सर। अमरजीत कुमार, विनोद कुमार, क्वेश्चन पूछिए। सर लैंग्वेज वैरियर होता है जिसे हम लोग, जिसे हमारे जो भारत में है बहुत सारा कंपनी मतलब हिंदी ओरिएंटेड चीज में नहीं है, अदर जैसे हो गया साउथ इंडिया में, तो सर बहुत जैसे एक परसेप्शन बना हुआ माइंड में कि लैंग्वेज वैरियर होता है वहाँ पे, इंग्लिश या कोई जो लोकल लैंग्वेज है उस मतलब ज्यादा हो जाता है, इज दैट ट्रू सर? या सो इट इज ऑल्सो अ गुड क्वेश्चन एंड मैं उम्मीद कर रहा था कि ये क्वेश्चन कोई मेरे से जरूर पूछेगा। सो एक चीज मैं बताता हूँ, लैंग्वेज बैरियर नहीं होता है लैंग्वेज, बस इतना तो इंग्लिश जरूर आती है ना कि अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकोगे, दो ज्यादा नहीं, दस लाइन नहीं, चार लाइन तो बोल सकते हो टूटी फूटी ही सही। गॉट इट ना? चार या पांच मेरा आंसर अभी फिनिश नहीं हुआ है, आई एम एक्सप्लेनिंग। सो चार या पांच लाइन तो जरूर बोल सकते हो। अब मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मैं जो काम करता हूँ वो वर्ल्ड की दूसरी सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, ओके? तो वहाँ पे मुझे डील करना होता है अंग्रेजों के साथ, वो सब अंग्रेज होते हैं, तो अंग्रेज की जो इंग्लिश होती है क्या हमारी इंग्लिश वैसी होती है? पूरी मैं अपनी पूरी जिंदगी भी लगा दूँ फिर भी वैसा नहीं हो सकता है। मैं अच्छा ग्रामर बोल सकता हूँ, मैं अच्छा इंग्लिश बोल सकता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा प्रोनाउंसिएशन चूक रह जाएगा। गॉट इट? तो भाषा का बस यूज इतना है कि आप अपनी बात को टूटी फूटी ही लैंग्वेज में क्यों ना हो आप रख दो, आप रिप्रेजेंट कर दो, लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं। और हमेशा नॉलेज की कद्र होती है, स्किल की कद्र होती है कंपनियों में। मैं बैंगलोर में भी 4-5 साल रहा हूँ, साउथ में मैं 4-5 साल में रहा हूँ, तो इस तरह की चीजें प्रॉब्लम नहीं आती है। बस अपनी बात को आप जो बोल रहे हो वो लोगों को समझ में आना चाहिए, ठीक है? आप जो बोल रहे हैं वो कितना कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं वो बस क्लियर होना चाहिए। जो अगर कहता है कि यार लैंग्वेज प्रॉब्लम होता है, तो लैंग्वेज प्रॉब्लम केवल हम 5% बोल सकते हैं, 95% आपका अपना स्किल और नॉलेज होता है। Am I able to answer? Yes, sir. One thing I can ask other question if you want. Yeah, yeah. Please go ahead. Sir, I read my book in 10th class economics. So वहाँ कुछ ऐसा लिखा हुआ था जो हम कंपनी में इंटरनल जाने के बाद ही कुछ कर सकते हैं। वहाँ से हम एक परसेप्शन बड़ा अजीब देखे थे कि जैसे कोई कंपनी का अगर कोई प्रमोशन होता है या कुछ उस टाइप का, अगर किसी स्टाफ को अगर आगे बढ़ाया जाता है तो वो कुछ कंपनियां अपने लोक नीति को ज्यादा बढ़ावा देती है, इज दैट ट्रू सर? एक चीज बताता हूँ, कंपनी किसको बढ़ावा देती है एक बार फिर से थोड़ा बोलना। सर आई रीड इन 10th क्लास इकोनॉमिक्स, सर जैसे लोकल होता है ना सर, लोकलिटी, जैसे सपोज दैट कोई कंपनी महाराष्ट्र बेस्ड है, ओके, गॉट इट उस टाइप का कुछ परसेप्शन है सर? हाँ बताता हूँ। देखो ऐसी चीजें होती हैं, इट इज ट्रू। मैं जिस प्रोजेक्ट में काम करता हूँ उसकी पूरी टीम हैदराबाद में है और मैं बैठा हूँ गुड़गांव में, ठीक है? पूरी टीम हैदराबाद में है, तो मेरे साथ भी ऐसी चीजें होती हैं, लेकिन अपने अंदर काबिलियत है तो कोई आपको नहीं दबा सकता है। हैदराबाद के लोग मुझे दबा सकते हैं क्या? अमेरिका वाले मुझे दबा सकते हैं क्या? क्या अमेरिका वाले मुझे दबा सकते हैं? नहीं दबा सकते हैं ना? अमेरिका वालों के लिए हैदराबाद, अमेरिका वालों के लिए केवल इंडिया है। अब इंडिया में
कौन टीम कहाँ पे बैठी है, इट डजेंट मैटर। तो अपने अंदर देखो, लोगों की बातों पे नहीं जाओ, अपने अंदर काबिलियत काबिलियत को जगाओ। अपने अंदर काबिलियत है तो कोई भी आकर के सलाम ठोकेगा, कोई लाख दबाना चाहे नहीं दब पाओगे, कोई लाख दबाना चाहे आप नहीं दब पाओगे। बस अपने अंदर वो जुनून, वो काबिलियत होना चाहिए। थ्री इडियट मूवी का एक डायलॉग मुझे याद आ रहा है कि अगर अपने अंदर काबिलियत है तो कामयाबी आपके पीछे खुद आएगी। तो उन कही सुनी बात को अब ये इसी से मुझे एक चीज और मैं बता रहा हूँ। अभी मैंने एक एग्जांपल दिया रेड लाइट वाला और ग्रीन लाइट वाला, कि जब आप ये सोच के घर से निकलोगे कि ग्रीन लाइट हो जाएगा तब मैं निकलूंगा, तो आप कभी निकल पाओगे? यार अभी आप बिहार में बैठे हो, बिहार के एक छोटे से गांव में बैठे हो, अभी ही आप सोच लोगे कि कंपनी में यार ऐसा होता है तो आपका सपना ही मर गया, आपका सपना ही टूट गया। लिखी बुक में जो लिखी हुई बातें होती है वो हमेशा हमेशा सही नहीं होती है। बुक में जो लिखी हुई बातें होती है वो हमेशा सही नहीं होती है। सही वो होती है जो हम जिंदगी के साथ एक्सपीरियंस करते हैं। हमारी जिंदगी है, मैं जो एक्सपीरियंस करूंगा वो सही होगा। थैंक यू सर। और कोई स्टूडेंट है जो पूछना चाहते हैं? मिस्टर रंजन कुमार, एक क्वेश्चन है स्टूडेंट का, शैलेंद्र कुमार शर्मा जी का एक क्वेश्चन है। चैट बॉक्स में उन्होंने क्वेश्चन पोस्ट किया है कि सर, एक यदि कंपनी चेंज करते हैं तो पूछते हैं कि आप वहां कंपनी क्यों छोड़कर आए हैं? इट्स अ गुड क्वेश्चन। दीज आर दी कॉमन क्वेश्चन। ये कॉमन क्वेश्चन है जो हर एक इंटरव्यू में पूछा जाता है। इवन इंटरव्यू से पहले, इंटरव्यू का जो शेड्यूल होता है, इंटरव्यू, हु इज सतीश कुमार, वाई यू आर प्रेजेंटिंग, लेट मी प्रेजेंट माई स्क्रीन। सो सतीश कुमार, प्लीज स्टॉप योर प्रेजेंटिंग। सो एक कॉमन क्वेश्चन है जो इंटरव्यू शेड्यूल करने से पहले, इंटरव्यू फेस करने से पहले, जो कंपनी के एचआर से कॉल भी आता है कि आप पिछली कंपनी क्यों छोड़ रहे हैं, क्या रीज़न है, ये रीज़न पूछते हैं। तो इसके बहुत सारे आंसर हैं। तो यार एक सजेशन है मेरी तरफ से कि कभी भी निगेटिव आंसर नहीं देना कि उस कंपनी में मेरे साथ ये हो रहा था, मेरे साथ ऐसी पॉलिटिक्स हो रही थी, मेरे साथ ये पॉलिटिक्स हो रहा था इसलिए मैं कंपनी छोड़ना चाह रहा हूँ, या कंपनी के जिन लोगों के साथ मैं काम कर रहा था वो लोग सही नहीं थे इसलिए मैं काम छोड़ रहा हूँ। तो मेरे दोस्त, इस तरीके के आंसर्स नहीं देना, इस तरीके के आंसर नहीं देना, नहीं तो प्रॉब्लम में पड़ जाओगे, नई जॉब आपको नहीं मिलेगी। आपको सिर्फ एक छोटा सा आंसर देना है, दो आंसर मैं बता रहा हूँ, हमेशा अपने इंटायर लाइफ यही दोनों आंसर देना, दोनों में से कोई भी आंसर देना, ठीक है? पहला आंसर कि मुझे सैलरी थोड़ा ज़्यादा चाहिए, ठीक है? इतनी सैलरी में हम अपने फैमिली का कुछ अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, और ये सब जानता है कि जब भी आप जॉब चेंज करते हैं तो कम से कम 30% सैलरी हाइक होता है। सपोज पिछली कंपनी में अगर आप 10,000 महीने की नौकरी कर रहे हैं तो उसके बाद जो आप जॉब करेंगे वहां पे कम से कम 13,000 आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है? 30% का हाइक मिनिमम होता है। तो आप ये आंसर बोल सकते हैं कि मुझे ज़्यादा सैलरी चाहिए इसलिए मैं ये जॉब चेंज कर रहा हूँ। दूसरा आंसर कि सपोज हमारी शादी हो गई है तो फैमिली अब थोड़ा बढ़ रहा है तो इसलिए भी कुछ और, मतलब कहीं ना कहीं आपको यही मेंशन करना है कि सर सैलरी प्रॉब्लम है, पहला सैलरी के कारण, और दूसरा कि हम और कुछ नया सीखना चाहते हैं, ये दोनों आंसर ही हमेशा अपने इंटायर लाइफ आप लोग देना। ओके गॉट इट? ठीक है। और भी कोई क्वेश्चन किसी द्वारा? आशीष कुमार, एनी क्वेश्चन? आशीष रंजन, नो सर। ओके
ओके आई थिंक लगभग ऑलमोस्ट सभी लोग का क्वेश्चंस हो गए हैं, स्टूडेंट सभी लोग स्टूडेंट हो गए हैं. ओके तो लोगों एक वन मोर क्वेश्चन भी आया है, एक वन मोर क्वेश्चन. एक क्वेश्चन सर, एक नीतीश कुमार, नीतीश नवदिया कुमार का एक क्वेश्चन है कि सर अगर इंटरव्यू में पूछा कि आप अगर किसी कंपनी में वर्क कर रहे हैं और यदि आपको कोई और कंपनी अपॉर्चुनिटी दे रहा है ज्यादा प्रॉफिट के साथ, तो क्या आप पिछले कंपनी को छोड़ेंगे? ओके सो ये भी एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन है. ओके लेट मी आंसर इट. यहाँ पे अगर आपको कोई दूसरी कंपनी आपको लालच दे रहा है, कोई दूसरी कंपनी अगर आपको लालच दे रहा है कि मैं तुमको ज्यादा पैसा दे रहा हूँ, तुम वो कंपनी छोड़ करके मेरे पास आ जाओ, तो ऐसा मत करना, ऐसा नहीं करना. ओके करना, लेकिन एक आंसर दे देना उसको, बोलना कि सर ठीक है आप मुझे ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं तो मैं आपका ये अपॉर्चुनिटी एक्सेप्ट कर रहा हूँ, लेकिन मैं अपने करेंट कंपनी का एक असाइनमेंट, एक काम अभी कर रहा हूँ, उस काम को फिनिश कर देता हूँ, फिर मैं आपकी कंपनी के साथ डील करूंगा. गॉट इट? और वैसे भी अगर आप इनकेस उस कंपनी को रिजाइन भी करते हो, अपनी पिछली कंपनी को, तो आपको कम से कम मिनिमम 2 या 3 महीने का नोटिस पीरियड सर्व करना होता है. गॉट इट? और हर कोई जानता है कि लोग कंपनी चेंज पैसे बढ़ाने के लिए करते हैं. हर कोई जानता है कि कंपनी चेंज मुझे पैसे बढ़ाने के लिए करना है. तो उस 2-3 महीने का जो नोटिस पीरियड आपको मिलता है, उसमें अपनी पुरानी कंपनी का सारा टास्क कंप्लीट कर दो. कुछ टास्क अगर पेंडिंग रह रहा है तो अपने अदर टीममेट्स को, जो भी आपके साथ काम कर रहे हैं, उनको आप असाइन कर दो. गॉट इट? सो आई होप यू गाइज आर गुड नाउ. Am I answered, Nitish? क्या मैं आपके सवाल का आंसर दे पाया? Yes, sir. Okay. So, guys, मैं एक लिंक आपको शेयर कर रहा हूँ. This is ये, जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो ये वेबसाइट खुलेगा. ओके ये वेब पेज ओपन होगा. इस वेब पेज पे आज के सेशंस का अपना कमेंट, आपको अच्छा लगा बुरा लगा, आप यहाँ पे आप लिख सकते हैं. सो प्लीज एटलीस्ट ये रिव्यू तो मेरे लिए आप लोग कर ही देना. एंड आफ्टर दिस सेशन, शाम के 3-4 बजे तक आज के क्लास का, आज के वेबिनार का रिकॉर्डिंग का लिंक आप लोग को मिल जाएगा. यू कैन फॉरवर्ड, यू कैन सेग्रीगेट दिस रिकॉर्डिंग टू योर फ्रेंड्स, टू योर कलीग्स, टू योर फैमिली मेम्बर्स, एनीवेयर यू कैन शेयर द रिकॉर्डिंग विथ एनीवन. आप किसी के साथ भी रिकॉर्डिंग आप शेयर कर सकते हैं. ऑन यूट्यूब, ऑन माई चैनल इट विल बी अवेलेबल बाई 4 PM टूडे. सो इट्स रिक्वेस्ट टू जस्ट कॉमेंट मी अबाउट द टूडे सेशन ऑन हेयर. गॉट इट? यहाँ पे कॉमेंट कर दीजिएगा. एंड इफ एनी वन इंटरेस्टेड, कि जब आप बाहर निकलते हैं तो आपको कोर्सेज वगैरह करने होते हैं, इट इज़ मैंडेटरी. आपको अच्छा एक रिज्यूम होना चाहिए जॉब पोर्टल पे, 2-3 जॉब पोर्टल पे, ताकि आपको कॉल जाए. तो हमारी जो सर्विस है, जिसमें कि ये गारंटेड होता है कि जैसे अभी तक नियर अबाउट 2600 स्टूडेंट हमसे इनरोल होकर के बहुत अच्छे जगह पे प्लेस्ड हो चुके हुए हैं. तो इफ़ यू वांट देन यू कैन इनरोल द कोर्स. ये जस्ट एक नॉमिनल चार्जेस के साथ, ये चार्जेस निग्लिजिबल है. जब आप बाहर निकलते हो तो आपको बहुत सारे पैसे इसके लिए खर्च करने होते हैं. तो स्पेशल फॉर माई बिहार आई एम प्रोवाइडिंग दिस कोर्स ऑन अ डिस्काउंटेड प्राइस, जिसमें कि लाइव 1-to-1 सेशन होता है, स्पेशल मेंटरशिप होता है, जिसमें कि हम आपका वीकनेस, कहाँ पे आप वीक हो, क्या क्या आपकी कमजोरी है, उसको निकाल करके उस पर फोकस करते हैं. एंड स्टूडेंट को उस लायक बना, मतलब तैयार कर देते हैं कि ऑटोमेटिक उसके पास जॉब का कॉल आए बाहर बाहर से. देखो, जहाँ पे सीमित हो उन जगहों पे आप फोकस नहीं करो, निकलने की कोशिश करो, तभी लाइफ बनेगा. गॉट इट? सो यू कैन कॉन्टैक्ट मी ऑन माई नंबर, ऑन थ्रू व्हाट्सएप एंड फोन, एनी एनी वेयर बाई एनी मोड. दीज आर माई ई मेल्स.
If you want, you can take the screenshot and you can contact me. For any future use, please contact me. I will be happy कि अगर nominal charges में भी अगर आप सबका भला होता है तो entire life you guys will remember. Got it? अगर मेरे help के द्वारा किसी का कुछ अगर अच्छा हो जाए जिसके लिए मैं nominal charge करता हूँ तो ये it's my good achievement. ये बहुत मेरा मेरे life से बहुत बड़ा achievement होगा. And these programs are liked by many of the colleges, engineering college. मैं IIT Delhi में lecture दे चुका हूँ. CDAC जो सेंट्रल गवर्नमेंट की है वहाँ पे लेक्चर दे चुका हूँ. बिहार में भी दो तीन साल पहले मैं जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉई थे उनको मैं ट्रेंड किया था. सो दीज आर द थिंग्स दैट नाउ मैं अब लोगों के साथ पिछले तीन चार सालों से मैं शेयर करता हूँ. सो यू कैन कनेक्ट विथ मी फॉर एनी डाउट्स, एनी क्लेरिफिकेशन, एनी क्वेश्चंस, यू कैन कॉन्टेक्ट मी. ओके, वी आर गुड मिस्टर अंकित. Okay, thank you, Ranjan. Almost all the questions have been discussed. Okay. Now, thank you, Ranjan, for this very wonderful session, and hope our final student get benefited by this your webinar. And जैसा कि रंजन कुमार ने पहले ही बता चुका है कि ये सारी चीजें जो आप लोगों को बताई गई हैं, ये सारी चीजें हम लोग इंजीनियरिंग करने के बाद या उसके बाद ये चीज जानने को मिलता है, कैसे रिज्यूम बनाया जाता है, कैसे पर्सनालिटी डेवलपमेंट किया जाता है, ठीक है. लेकिन लेकिन अभी के समय में क्या, अभी आप लोग जस्ट पॉलिटेक्निक कॉलेज में फाइनल ईयर में पढ़ाई पढ़ रहे हैं, अब एग्जाम होने वाला है, उससे पहले ही आप लोग को ये सारी चीजें आप लोग को मालूम चल गई है कि हाँ अब मार्केट में जाएंगे. अब मार्केट में है कि अब दो च्वाइस है आप लोग के पास, दो ही च्वाइस है. या तो अब डिप्लोमा खत्म हुआ, आप लोग अपने जॉब के लिए तैयारी करेंगे, जॉब कैसा भी हो, गवर्नमेंट जॉब हो या प्राइवेट जॉब हो, सभी के लिए आपको रिज्यूमे बनाना ही पड़ता है. रिज्यूमे आपका फर्स्ट रिक्वायरमेंट, रिज्यूमे आप जब सबमिट